الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين رحمة للعالمين شفيع المذنبين سيد الأولين والآخرين خاتم النبيين سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم صدق الله العلي العظيم محبت کے ساتھ ایک مرتبہ دروشی پڑھ لیجئے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين حمد و صلاة کے بعد قرآن کریم کی تین آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے. مختصر سے وقت میں اس مبارک رات میں تذکرہ کروں گا محبوب سبحانی غوث سمادانی شہباز لا مکانی قندیل نورانی جامع الاسرار والمعانی پیر پیراں میر میراں شاہ جیلاں حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی حسنی حسینی سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کا. پاکستان میں آج ماہ ربیع الآخر ربیع الثانی کی گیارہویں شب ہے اور شب جمعہ بھی ہے. اس سال
میلاد شریف بھی جمعہ کو آیا، گیارہویں شریف بھی جمعہ کو۔ سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی تاریخ وصال 11 ربیع الآخر مشہور ہے۔ 11 تاریخ کی وجہ سے ان کو 11ویں والا پیر بھی کہتے ہیں۔ ان کو جب ایصال ثواب کیا جائے اس کو 11ویں کہہ دیتے ہیں۔ یہ نام ہے اصل چیز ایصال ثواب، آپ سنتے رہتے ہیں۔ تو آج سالانہ بڑی 11ویں، ویسے تو ہم سارا سال ہر مہینے 11ویں مناتے ہیں، مگر یہ بڑی 11ویں مشہور کے اصل تاریخ ہے، خاص مہینہ ہے۔ اللہ تعالیٰ میری حاضری، آپ کی تشریف آوری قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اپنے اس پیارے مقرب خاص بندے کی برکات ہم سب کو عطا فرمائے۔ عنوان بہت ہیں، ہر سال گفتگو ہوتی ہے، عرس کس کو کہتے ہیں، ایصال ثواب کیا ہے، غوث کے معنی کیا ہیں، ان کو غوث اعظم کیوں کہا جاتا ہے، ولی کس کو کہتے ہیں، ولی اللہ کون ہوتا ہے، اولیاء کی کتنی باتیں، کتنے قسمیں، کتنے سلسلے، کرامت سے کیا مراد ہے، اہل اللہ کس شان والے ہوتے ہیں، ان کے بارے میں قرآن حدیث میں کیا ہے، یہ بہت سے موضوعات آپ سن چکے۔ برائے مہربانی بچوں کو یا تو باہر لے جائیے، ورنہ ان کو خاموش رکھیے، بڑی مہربانی، کسی کی آواز نہ آئے۔ ہم اہل سنت و جماعت قرآن و سنت کے مطابق عقیدے رکھتے ہوئے، یقین رکھتے ہوئے مانتے ہیں کہ اولیاء کو کمالات عطا کرنے والا، ان کو شان عطا کرنے والا، ان کو ولی بنانے والا رب تعالیٰ ہے۔ ولی اللہ، ولی کے معنی دوست کے، ولی کے معنی مددگار، ولی کے معنی پیارے کے، تو وہ اللہ کے پیارے، اللہ کے دوست، اللہ کے مددگار ہیں۔ اللہ کو ان کی ضرورت نہیں ہے، اللہ نے ان کو ہمارے لیے بنایا، ہمیں ان کی ضرورت ہے۔ ان کے بارے میں متعدد موضوعات پر آپ لوگ سنتے رہتے ہیں، کچھ باتیں دہرائی جاتی ہیں تاکہ یاد رہیں اور ذہنوں میں تازہ کی جائیں، غلط پروپیگنڈے کے شکار ہو کر کسی شک میں نہ پڑ جائیں۔ کچھ باتیں دہراؤں گا اور کچھ باتیں آپ کو مزید بتاؤں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا، وہ مجھے حق بیان کرنے، ہم سب کو حق سن کر اس کو قبول کرنے، اس پر عمل کرنے اور اس پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جتنے بیٹھے ہیں اسکول کالج میں جانے والے، وہ جانتے ہیں کہ وہاں پر مختلف شعبے ہیں، سبجیکٹ ہیں، مضامین ہیں، آرٹس، سائنس، کامرس، آئی ٹی، ٹیکنالوجی، پھر اس میں اور کوئی اسپیشلسٹ بنتا ہے میتھمیٹکس کا، حساب کتاب کا، پھر وہ اس لائن میں جاتا ہے۔ پھر آپ کے ہاں جتنی ڈگریاں ہیں وہ کسی محنت، کسی مرحلے سے گزر کے ملتی ہیں۔ کسی نہ کسی مرحلے سے گزرنے کے بعد کوئی ڈگری ملتی ہے، کسی قابلیت کا سرٹیفکیٹ ملتا ہے۔ ڈاکٹر کہلانے والا ایم بی بی ایس، اس کا بھی ایک نصاب ہے، سلیبس ہے، پڑھایا جاتا ہے، لیبارٹری میں اس کو پریکٹیکل کرایا جاتا ہے، پھر اس کے بعد
हाउस जॉब कराई जाती है, फिर कहा जाता है कि अब ये इस काबिल हो गया कि ये दूसरे मरीजों को देख सकता है, मर्ज को पहचान सकता है, दवा तजवीज़ कर सकता है। ये हम सब मानते हैं। इंजीनियर है, सिविल हो, इलेक्ट्रिकल हो, जो भी जितने भी होते हैं मुख्तलिफ इंजीनियरिंग के भी डिपार्टमेंट, वो उसका माहिर हो जाता है तो उसके हवाले किया जाता है कि जी अब ये मशीन को समझने, उसके पुर्जों की तमाम चाल को समझने के लायक है तो इसको इंजीनियर कहा जाता है। मेरे दोस्तों और बुज़ुर्गों, हम तमाम चीज़ों के लिए मानते हैं, तो इसी तरह जान लें कि विलायत, वली होना भी ये नहीं कि अचानक कोई वली हो गया, इसमें भी मुख्तलिफ दर्जे हैं। कुछ मादरजाद, माँ के पेट से वली पैदा होते हैं, कुछ लोग अल्लाह की अता से वली बनते हैं और कुछ लोग मेहनत करके विलायत का दर्जा पाते हैं। इनके लिए एक रूहानी निज़ाम है, जिस तरह दुनिया में कोई निज़ाम है उसी तरह रूहानी दुनिया में भी निज़ाम है। आजकल चूंकि बोर्ड लग गए बड़े बड़े, जी ये फलां पीर साहब, उसके साथ अलकाब लिख दिए, तो लोग समझते हैं कि जी ये जिसने बोर्ड लगा लिया, जितना बड़ा बोर्ड है उतना बड़ा पीर है, जितने अलकाब ज़्यादा हैं शायद ये उतना ही बड़ा है। तो ये चूंकि कुछ लोग कमर्शलाइज हो गए और उन्होंने इसको जिस तरह ले लिया, तो लोग समझते हैं सारे ही ऐसे होंगे, ऐसा मामला नहीं है। अल्लाह ताला ने जिनको वली बनाया उनके लिए भी कुछ उसूल हैं, कुछ बातें हैं। मसलन, जो वली होगा वो जाहिल नहीं होगा, वलीयुल्लाह जाहिल, ऊंची कहिएगा। बाज औलिया ने पूरा निसाब, सिलेबस दरसे निज़ामी का या दीन का मदरसे में बाकायदा पूरा नहीं पढ़ा, मगर अल्लाह की तरफ से उसको अता हो गया। इल्मे लदुन्नी, ये अल्लाह की तरफ से मिलता है, ये अल्लाह की अता है, वो अता फरमाता है। कुरान में है वत्तकुल्लाह वयुअल्लिमुकुमुल्लाह, अल्लाह से डरो, अल्लाह तुम्हें इल्म अता फरमाएगा। तो अल्लाह जिसको चाहे जितना चाहे अता फरमा दे। मैंने कई मर्तबा आपको वाकयात सुनाए, आप सुनते रहते हैं। हज़रत सैयदना अब्दुल अज़ीज़ दुब्बाग, जिनकी अल इब्रीज़, जिसका तर्जमा खजीना मुआरिफ़ के नाम से बड़ा मशहूर, बज़ाहिर मदरसे में नहीं पढ़े थे मगर उनकी किताब अल इब्रीज़, जिसमें इल्म के मोती भरे हुए हैं, आज बड़े बड़े उलमा पढ़ते हैं। तो ये रब की अता से, लेकिन कोई जाहिल हरगिज़ वली हो सकता नहीं। दूसरी बात, जो शरीयत व सुन्नत का पाबंद ना हो वो वली हो सकता नहीं। पहली बात, जाहिल वली नहीं होगा। दूसरी बात, जो शरीयत व सुन्नत का पाबंद नहीं वो भी वली नहीं। दो बातें। तीसरी बात ये, कुछ लोगों ने समझ लिया कोई ख़ास लिबास है, चोला है, गले में मोतियों की माला हो, जुल्फे हों, या ये निशानियां नहीं है। वली वो हो कि अगर वो पूरा दरसे निज़ामी या सिलेबस नहीं भी पढ़ा मगर मसाइल से वाकिफ हो, मसला मालूम कर सके, आगे बता सके। जिसको खुद नहीं मालूम वो दूसरों को क्या बताएगा, क्या सिखाएगा। तो आप आज जो मौजूद लोग हैं कारोबारी, उन पर कयास न करें, उनके देखकर दूसरों का नहीं। अल्लाह ताला के वली, अल्लाह के प्यारे, वो साहिबान ईमान, साहिबान तकवा, जिसका अकीदा दुरुस्त नहीं
वो हवा में उड़ के दिखा दे, पानी पे चल के दिखा दे, वो वली अल्लाह, ऊंची कहिएगा नहीं। ये बातें आपने जहन नशीन कर लेनी है। अच्छा, जो लोग नकली हैं, जाली हैं, मदारी हैं, वली अल्लाह नहीं है, वो ये कहते हैं जी ये मौलवियों को फतवे देने की आदत होती है, मौलवियों का काम फतवे देना है, मौलवी फतवे देते रहते हैं, इनके चक्कर में ना हो, शैतान भी बड़े फतवे लगाता था, फला ये करता था, तो जो औलिया हैं उनकी शान अलग है, उनका जनाब तरीकत सूफी की तरीकत और है, मौलवी की शरीयत और है, जाहिर की नमाज और है, बातिन की नमाज और है, वो इस तरह की बातें करके लोगों को ये तासर देना चाहते हैं कि इन मौलवियों के पीछे नहीं लगना। लफ्ज़ मौलवी के माने मौला वाला, अल्लाह वाला। तो जो मौलवी है वाकई वही तो अल्लाह वाला है, वही तो अल्लाह वाला है। और मैंने आपको बताया, वो लोग जो कहते हैं जी मौलवी की शरीयत और सूफी की तरीकत और इनकी बातों में कुछ नहीं रखा, ये लोग महज धोखा देते हैं। अरे बोर्ड लगा के बैठे हो लोगों से वसूल करने के लिए, अल्लाह वाले तो लुटाते हैं, वो तो अल्लाह का अता किया हुआ फैज़ दूसरों को पहुंचाते हैं, वो दुनिया जमा करने के लिए नहीं। हाँ, लोग मोहब्बत अकीदत से जो हदिया पेश करते हैं वो उसके तालिब नहीं होते, लेकिन अल्लाह ताला ने उनके लिए इस तरह रिस्क का इंतज़ाम किया हुआ है। तो जहन में रहे, ये जो कारोबारी है इनको देख कर ना समझ लेना कि ऐसे ही होते हैं, नहीं। वली अल्लाह कैसे होते हैं? वो बड़ी शान वाले होते हैं और अल्लाह उनको शान अता करता है। रिजालुल्ला तुलहीहिम तिजारतुम वला बैउन अन जिक्रिल्ला, वो मर्दाने हक जिन्हें तिजारत और खरीदो फरोख्त यादे खुदा से गाफिल नहीं करती। वो हर हाल में अल्लाह को याद करें, हो सकता है खेती बाड़ी कर रहे हो, हो सकता है कोई और छोटा मोटा काम कर रहे हो, आपको पता ही ना चले। तो औलियाए जाहिरीन और औलियाए मस्तूरीन, छुपे हुए और जाहिर औलिया के कितने दर्जे हैं, और कितने तो वो होते हैं जिन्हें खुद पता नहीं होता कि वो वली हैं। वो वली होते हैं मगर उन्हें खुद भी उसका पता नहीं। तो ये दर्जे हैं, मर्तबे हैं, ये अल्लाह के बंदे हैं। आप लोग सुनते हो पानी को भाप दे तो क्या उसकी ताकत बढ़ जाती है या नहीं? इंजन खींचते हैं या नहीं? गाड़ी पूरी भाप की, तो जड़ी बूटी में से अरक निकाल लिया जाए वो टॉनिक बनता है, कुव्वत बख्श हो जाता है। तो जिन बंदों को अल्लाह ताला चुन लेता है, जिनसे अल्लाह ने काम लेना होता है, अल्लाह उनको कमालात और कुव्वत अता फरमाता है। अब रिजालुल्ला, रिजाल मर्दों को कहते हैं, रिजालुल्ला अल्लाह के बंदे मर्दाने खुदा कौन होते हैं? इनमें कुछ दर्जे आपने सुने होंगे, आम वली है, खास वली है, फिर उसके बाद अख्ताब है, गौस हैं, अमामान हैं, औताद हैं, अब्दाल हैं, अखियार हैं, अबरार हैं, नुकबा हैं, नुजबा हैं, अम्द हैं, मकतूबान हैं, मुफरदान हैं। ये मैंने सिर्फ अभी आपको 12-13 नाम बताए हैं, ये लिस्ट जाती है तकरीबन 21 दर्जों तक। कितनी दर्जों तक? आम बंदों में से एक खास हो गया, वो वली हो गया, सिर्फ वो वली जाहिर, फिर उससे अगला दर्जा वो खास वली हो गया। आगे बढ़ते हैं, दर्जे बढ़ते चले जाते हैं, तो फिर अख्ताब के दर्जे पर, गौस के दर्जे पर, अमामान के दर्जे पर, औताद के दर्जे पर, अब्दाल के दर्जे पर, ये पहुंचते पहुंचते जाते हैं।
फिर उसके बाद दर्जे आते हैं इससे अगलों के, फिर उनमें भी दर्जे हैं, फिर बात चली जाती है सहाबा तक, फिर सहाबा में भी दर्जे हैं। 1,25,000 के करीब सहाबा में दर्जा सबसे ज़्यादा बदर वालों का, वो 313। उन 313 में ज़्यादा दर्जा अशरा मुबशरा का, वो 10 सहाबा जिनको जन्नत की खुशखबरी मिली वो हैं। उन 10 में खुलफाए राशिदीन 4 का हज़रत अबू बकर, उमर, उस्मान, हैदर रदी अल्लाहु अन्हुम, फिर इन सब में हज़रत अबू बकर का दर्जा, फिर उसके बाद नबियों का दर्जा शुरू होता है। नबियों की जमात 1,24,000 या 2,24,000, उनमें नबी हैं, फिर उन नबियों में भी दर्जे हैं। नबी होने में सब बराबर, दर्जे में बराबर नहीं। उनमें 313 रसूल हैं, उनमें फिर 5 खास हैं, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, और इन सब में सबसे ज़्यादा दर्जा मेरे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। वली आम आदमी से ज़्यादा दर्जे वाला, ख़ास वली उससे ज़्यादा दर्जे वाला। फिर दर्जे शुरू होते जाते हैं, मैंने जितने गिनवाए आपको ये तकरीबन 21 बनते हैं। जहाँ सबका दर्जा ख़त्म हो जाता है वहाँ से मेरे नबी का दर्जा शुरू होता है। अल्लाह या आम इदारों में जाएं तो जी एक क्लर्क है, पहले तो चलें चपरास्ती को, आप लोग चपरासी कहते हैं, पियून है, पहले गेटकीपर है, पियून है, फिर उसके बाद क्लर्क है, हेड क्लर्क है, फिर उसके बाद जी ये सुपरवाइज़र है, ये मैनेजर है, ये जनरल मैनेजर है, ये डायरेक्टर है, फिर जाके मैनेजिंग डायरेक्टर, फिर चेयरमैन, ये सारे दर्जे मानते हो। अदालत में चले जाओ तो चीफ जस्टिस है, फिर दूसरे जस्टिस हैं, फिर उसके बाद उनके कितने आगे पेशकार वगैरह, ये वो सारे, वो सब इदारों में दर्जे मानते हो, सबको एक बराबर नहीं कहते हो। क्लर्क जो है वो मैनेजर के बराबर नहीं, मैनेजर जो है वो डायरेक्टर के बराबर नहीं, ये मानते हो तो रूहानी दुनिया में भी मानो कि सबका एक दर्जा नहीं है। अल्लाह ने बनाए हैं कि जिसका जितना दर्जा, जिसको जितना दर्जा रब ने दिया है वो माना जाएगा, और हम उसको मानेंगे और मानकर यही कहेंगे कि ये अता करने वाला अल्लाह ताला है। तो रब जिसको दर्जा दे मानेंगे या नहीं, मानेंगे या नहीं? तो अब जो इकरार कर रहे हैं वो फ़ायदे में हैं, जो इकरार नहीं कर रहे उन्हें कोई फ़ायदा, खैरियत, आवाज़ ज़्यादा है तो इतनी देर से क्या हो रहा है, तकरीर के दरमियान रुकना पड़ता है, ये चीज़ें पहले चेक करनी चाहिए। दुरूद शरीफ पढ़ लें एक मरतबा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना। अगर आपको पूरा तारफ़ करवाऊँ, गौस किसे कहते हैं, कुतुब किसे कहते हैं, अमामान कौन होते हैं, औताद कौन होते हैं, अब्दाल, ये सारी तकरीर करूँ तो इस एक नशिस्त में इन सब के बारे में पूरा नहीं कर पाऊँगा, झलकियाँ ज़रूर दिखा दूँगा। पता चल गया कि ये दर्जा बदर्जा शान वाले हैं, तो अल्लाह शान अता कर रहा है। जब नबी के गुलामों को इतनी शान दे रहा है, नबी को उसने कितनी शान अता की होगी। बात समझ में आ रही है आपके? तो हम सबको ये बात जान लेनी है। लफ्ज़ गौस, गौस अरबी जबान का लफ्ज़ है। बाज़ सूफिया गौस और कुतुब एक ही शख्सियत को करार देते हैं, मगर हज़रत सैयदना शेख अकबर मुहयुद्दीन इब्ने अरबी रहमतुल्लाह ताला अलैह के नज़दीक कुतुबुल अख्ताब और गौस में फ़र्क है। बाज़ औक़ात कुतुब और गौस के औसाफ़ खूबियाँ एक ही शख्सियत में बज़ाहिर नज़र आएँ या जमा हो जाएँ, तो कुतुबियत की वजह से कुतुबुल अख्ताब
اور غوث غوثیت کی وجہ سے غوث العالم کہلاتا ہے. امامان یہ قطب الاقطاب کے دو وزیر ہوتے ہیں، انہیں امامان کہتے ہیں، ایک قطب کے دائیں طرف اور ایک قطب کے بائیں طرف. دائیں طرف والے کا لقب عبد الملک ہے، بائیں طرف والے کا عبد الرب ہے. داہنے ہاتھ والا قطب مدار سے فیض پاتا ہے اور عالم علوی اونچے عالم سے افادہ کرتا ہے، فائدہ لیتا ہے. بائیں ہاتھ والے امام کا رتبہ دائیں ہاتھ والے امام سے بلند تر ہے. اب بائیں ہاتھ والا قطب مدار سے لے رہا ہے، مگر وہ نیچے والے عالم پر، ایک اوپر والے ایک نیچے والے پر کام کر رہا ہے. قطب الاقطاب کی جگہ خالی ہوتی ہے تو دائیں ہاتھ والا یا بائیں ہاتھ والا ترقی پاتا ہے، اس کی جگہ دوسرا مقرر کر دیا جاتا ہے. یہ اللہ کی طرف سے روحانی نظام ہے. وہاں ووٹ نہیں ڈالے جاتے، وہاں پر انتخاب ہوتا ہے رب کی طرف سے، اور جس کو اللہ چاہتا ہے مقرر فرما دیتا ہے. اوتاد وتد کی جمع میخ کو کہتے ہیں، زمین میں میخ گاڑتے ہیں نا، یہ اوتاد اللہ نے بنائے. اب دنیا میں چار اوتاد ہوتے ہیں، کتنے؟ چار. یہ عالم کے چاروں آفاق، چاروں کناروں پر متعین ہیں. مغربی افق والے اوتاد کا نام عبد الودود، مشرقی والے کا نام عبد الرحمن، جنوبی والے کا نام عبد الرحیم، شمالی والے کا نام عبد القدوس، یہ ان کو پکارا جاتا ہے. یہ قیام عالم میں میخوں کا کام، جس طرح پہاڑوں کی وجہ سے زمین ہلنے سے رکی ہوئی ہے، ان کی وجہ سے بھی زمین پر نظام برقرار ہے. کس نے دیے طاقت ان کو؟ کس نے بنایا ہے ان کو؟ اللہ تعالی نے. قرآن میں ہے نا، الم نجعل الارض مہادا والجبال اوتادا، تو یہ اوتاد کا لفظ بھی قرآن میں موجود. میرے دوستو اور بزرگو، ابدال کن کو کہتے ہیں؟ بدلا، چونکہ یہ بدلتے رہتے ہیں اس لیے ابدال. یہ دنیا میں ایک وقت میں سات ہوتے ہیں، کتنے؟ سات. اور سات اقالیم، یہ اقالیم جو اقلیم کی جمع، سات بادشاہتیں، وہ سات ہیں، اور ان ساتوں پر اللہ نے ان کو اختیار عطا فرمایا ہے. یہ سات نبیوں کے طریقے پر، ان کی برکت سے کام کرتے ہیں، لوگوں کی روحانی مدد کرتے ہیں، عاجزوں بے کسوں کی یہ جو پکار ہوتی ہے، فریاد ہوتی ہے، وہ سن کر ان کی روحانی مدد کرتے ہیں. ابدال اقلیم اول، پہلی بادشاہت کا ابدال حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قلب پر، دوسرا موسیٰ علیہ السلام کے، تیسرا ہارون علیہ السلام کے، چوتھا ادریس علیہ السلام کے، پانچواں یوسف علیہ السلام، اور چھٹا حضرت عیسیٰ علیہ السلام، اور ساتواں حضرت آدم علیہ السلام کے قدم پر ہے، ان کے تحت ہے، ان کے قلب پر ہے. ایک کا نام عبد الحی، دوسرے کا عبد العلیم، تیسرے کا عبد المرید، چوتھے کا عبد القادر، اور پانچویں کا عبد القاہر، چھٹے کا عبد السمیع، اور ساتویں کا عبد البصیر. یہ ان کے روحانی نام ہیں، یہ پکارے جاتے ہیں. ان میں سے عبد القاہر اور عبد القادر کو ان ممالک اور اقوام پر مسلط کیا جاتا ہے جہاں اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب یا قہر نازل ہوتا ہے، یہ مقہوری بنتے ہیں. ان سات ابدالوں کو قطب اقلیم بھی کہتے ہیں. یہ میں نے صرف، میں نے کہا نا جھلکی دکھاؤں گا آپ کو.
तो अब इसके अलावा पांच अब्दाल और होते हैं जो यमन में रहते हैं और पूरे शाम पर, मुल्क शाम पर उनकी हकूमत होती है। ये कुतब विलायत कहलाते हैं। कुतब आलम, सारे जहान के कुतुब का फैज़, कुतब अकालीम, तमाम बादशाहतों पर, और कुतब अकालीम का फैज़ कुतब विलायत पर, और कुतब विलायत का फैज़ तमाम औलियाए जहान पर वारिद होता है। 350 अब्दाल और भी होते हैं दर्जे के लिहाज से। ये मुख्तलिफ नबियों के तरीक़े पर होते हैं और इनके ज़िम्मे मुख्तलिफ खिदमात हैं। आपके यहाँ कोई वज़ीर किसी शोबे का, कोई वज़ीर किसी शोबे का, जी ये पानी का शोबा, ये जनाब फलां चीज़ का शोबा, नहरी निज़ाम का शोबा, ये माहौल का शोबा, ये तालीम का शोबा। अल्लाह के यहाँ भी ये दुनिया ने जो सीखा है ना, उसी से सीखा। रूहानी निज़ाम है, किस किस की ड्यूटी कहाँ कहाँ है, मुझे और आपको खबर भी नहीं है। हम तो शायद मस्त हैं अपने हिसाब से, समझ रहे हैं कि जी अमेरिका, चाइना, रूस, फ्रांस, जर्मनी ये लोग हैं। नहीं, असल निज़ाम रूहानी है जो रब ने कायम किया हुआ है। मुफरदान, ये उन अफराद को कहते हैं कि जब कुतुब आलम तरक्की करता है तो वो फर्द हो जाता है। क्या हो जाता है? फर्द क्या हो जाता है? अब बाबा फरीद को पहचान लो। जब कुतुब आलम तरक्की करता है तो वो फर्द हो जाता है, और मकामे फर्दानियत पर पहुँच कर वो तसर्रुफात से किनारा कश हो जाता है। तो अब कुतुब मदार, कुतुब मदार अर्श से तहतुस्सरा तक, अर्श से लेकर जमीन, मेरा ख्याल है मैं तकरीर बंद कर दूं, जिसको टेलीफोन अपना चलाना है मस्जिद से बाहर चला जाए। अगर आपसे मस्जिद में आकर अपने टेलीफोन बंद नहीं होते हैं तो फिर पता नहीं आप कौन से मुसलमान हैं। यहां आके मौसीकी बजा रहे, खुदा के लिए रहम करें, और मेहरबानी होगी उन बच्चों को जरा थोड़ा सा कोई संभाल ले। तवज्जो, अर्श सबसे ऊपरी किनारा और तहतुस्सरा सबसे निचला। ये कुतुब मदार अर्श से तहतुस्सरा तक इसकी रूहानी कुव्वत असर करती है, इसकी रूहानी कुव्वत असर करती है, और फर्द मुतहक्क होता है। तसर्रुफ और तहक्कुक में फ़र्क है। तसर्रुफ के माने रूहानी कुव्वत से हालत को बदल देना। कुतुब मदार तो अल दवाम तजल्लिय सिफात में रहता है हमेशा। अल दवाम का मतलब हमेशा अल्लाह की सिफात की तजल्लियों में रहता है, मगर खुद तजल्लिय ज़ात में होता, खुद तजल्लिये ज़ात में होता है। कुतुब मदार ख़ास है, और ख़ासुल ख़ास को अखस कहते हैं, फ़र्द अखस है। ये फ़र्दानियत का मकाम जिसे मिलता है, मैंने कहा ना झलक देखनी हो तो बाबा फ़रीद को देख लो। उन्हें फ़रीद क्यों कहा जाता है? इसी फ़र्द की निस्बत से कहा जाता है। यहाँ जब कोई फ़र्दानियत के मकाम इम्बिसात, खुशी में, मोहब्बत का ये मकाम है, खुशी का मकाम, यहाँ पहुँच कर कोई मुराद बाकी रहती नहीं। बाज़ औलिया को तजल्लिये अफ़ाली होती है, उन पर अफ़ाल की तजल्ली होती है, बाज़ को नामों की तजल्ली होती है, बाज़ को आसार की तजल्ली होती है, बाज़ मकाम सहव में होते हैं, बाज़ मकाम सुकर में मदहोश होते हैं, बाज़ बयक वक्त एक ही वक्त में दोनों मकाम पर होते हैं। मकामात औलिया अल्लाह ये हमारे जहनों में आ सकते, ऊंची कह दीजिए, मैं सोच कर, मैं जो लफ्ज़ सुना रहा हूँ आपके बहुत से लोगों के सरों से गुजर रहे होंगे,
मैंने कहा ना झलकी दिखा रहा हूं, वजाहत में जाऊं बड़ा टाइम, कि एक वली को अल्लाह ताला कितनी शान अता करता है कि हम अपने अंदाजों से उसकी शान को पहचान सकते नहीं। तो अब अंदाजा कर लें, जब नबी की गुलामी में इतने दर्जे हैं तो नबी के कितने दर्जे होंगे, और फिर नबियों के नबी के कितने दर्जे होंगे। तो वो लोग जो बराबरी करते हैं वो पहले ये तो बता दें, मैंने कहा ना कोई मेरे गौस पाक जैसा ही लाके दिखा दो, कोई बाबा फरीद जैसा ही लाके दिखा दो, तो ये जहन में रखें। और ये अहले फरदानियत तमाम मकामात से बरतर होते हैं। तनज्जुल की अगर बात करें नीचे की, उरूज की बात करें ऊंचाई की, तो मेरा जहन वहां तक जा सकता नहीं, उसके लिए मुझे खुद कितने मरहलों से गुजरना होगा उस बात को समझने के लिए। तो अल्लाह जिनको मकबूल बना ले, जिनको प्यारा बना ले, फिर उनको शान अता करता है। ये अखियार अब्दाल में से 40 अफराद होते हैं, फिर नुकबा ये 300 होते हैं, कितने ऊंची गईगा अखियार खैर की जमा, ये अच्छे लोग प्यारे लोग ये कितने हैं। और आपको एक प्यारी बात बता रहा हूं, शायद पहले ना सुनी हो, ये जो अब्दाल में से ये जो 300 हैं जिनको हम अखियार कहते हैं, नुकबा आ जाते हैं नुकबा, इन सब का नाम अली होता, इन सब का नाम। क्या मतलब? मौला अली के फैज के बगैर तो वली बनता ही कोई नहीं है, ये तो तय है। फिर नुजबा ये 70 होते हैं, इनका सबका नाम हसन होता है। वो 300 नुकबा कितने हो गए, वो अली, और ये 70 नुजबा जो बहुत ही साफ सुथरे आला किस्म के, और ये ज्यादातर इनकी ड्यूटी मिस्र में होती है। और अमद 4 होते हैं, अमद अमद जो सुतून है जिन पर ये सारा निजाम कायम, और उन 4 होते हैं, चारों का नाम मेरे नबी के नाम पर मोहम्मद होता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये जमीन के मुख्तलिफ जावियों में इनके काम हैं, आपको नहीं समझ आ सकता, वो अपने काम कर रहे हैं, उनको ये इख्तियार देने वाला अल्लाह। अब आगे हैं मक्तूबान, ये 4000 होते हैं, कितने मैंने सिर्फ चंद किस्में और चंद झलकियां बताई, 4000 एक दूसरे को पहचानते हैं, मिलते हैं, लेकिन अपने आप को नहीं पहचान सकते, दूसरों से मिल रहे हैं मगर अपने आप को नहीं पहचान सकते। इन पर अपना हाल आश्कार, खुद अपना हाल इन पर जाहिर नहीं होता, ऐसे लिबास में होते हैं कि अगयार दूसरे इनको पहचानने से आजिज होते हैं। ये अपने मकाम से खुद ना आशना है, क्या मतलब? इन्हें नहीं पता रब ने इनसे क्या काम लेना, रब कैसे ले रहा है इन्हें खुद भी खबर नहीं होती। ये मैंने 12 आपको किस्में बताई थी, फिर 21 दर्जे बताए थे, उसमें से कुछ झलकियां आपने सुनी। अब मुझे सच सच बताओ, सारे मस्जिद में बैठे हो आप लोग, बावजू हो मस्जिद में आए हो, 11वीं शब है आपकी, आपने ये जितनी बातें सुनी, दुनिया की अकल वाला ये बातें खुद से जान सकता है? पूछ रहा हूं, इनके मकाम और इनके काम को पहचान सकता है? नहीं। तो फिर इसीलिए हम सुनते हैं अपने उलमा से उस्तादों से कि ये दीन क्या मामला है, जो जानता नहीं उसको बोलने की जरूरत नहीं। ये जो लोग कहते हैं नहीं जी उन्होंने सिर्फ 2 मसले याद किए हुए, 2 बातें और शुरू हो जाते हैं, तो याद रहे ये तो सिर्फ मैंने झलकियां, मैंने कहा ना एक एक की तफसील में जाऊं और आपको उनके वाकयात सुनाऊं तो आप हैरान हो जाएं। तो रिजालुल गैब कौन है,
رجال اللہ کون ہے، مردان خدا کون ہے، آپ نے ایک جھلکی اس کی دیکھی۔ ہمیں حدیث کہتی ہے جنگل میں کہیں گم ہو جاؤ، راستہ بھول جاؤ، تو پکارو یا عباد اللہ اعینونی، ایک روایت میں اغیثونی، اے اللہ کے بندوں میری مدد کرو، میری فریاد سنو، فریاد رسی کرو۔ حضور نے یہ ہمیں ارشاد فرمایا، جب کبھی ایسا ہو تو پکارو، اللہ کے بہت سے بندے تمہیں نظر آتے نہیں، فضا میں موجود ہیں، ان کو پکارو، وہ تمہاری مدد کریں گے۔ تو بندے ہیں یا نہیں ہیں پوچھ رہا ہوں۔ اچھا، سی آئی ڈی آپ کے ہاں ایک ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے، ہر ملک میں ہوگا، اس کو خفیہ وہ ہوتا ہے ان کا۔ مثال کے طور پر ایک شخص آلو چھولے بیچ رہا ہے، سموسے بیچ رہا ہے، پکوڑے بیچ رہا ہے، مگر ساتھ اپنا کام کر رہا ہے۔ اس کی جو ڈیوٹی ہے آبزرو کرنا، جائزہ لینا، لوگوں پہ نظریں رکھنا، سارا کچھ دیکھتے رہنا، وہ بظاہر آپ کو لگے گا کہ جی ہو سکتا ہے کوئی گداگر ہو، بیگر ہو، مانگنے والا، مگر وہ ان کا عملے کا آدمی ہو، اپنا کام کر رہا ہوگا۔ تو دنیا میں آپ نے یہ ساری چیزیں جو سیکھ لی ہیں، کہاں سے سیکھی ہے؟ میرے رب نے بھی اپنا ایک نظام ہے اس کا۔ اب کچھ لوگ عقل والے ہوتے ہیں، کچھ لوگ مدہوش ہوتے ہیں، جن کو مجذوب کہتے ہیں۔ بظاہر دیکھیں گے تو وہ اپنے حواس میں نہیں ہوتے، مگر اپنا کام کر رہے ہوتے، اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں، ان کو مجذوب ہے۔ بظاہر دیکھیں گے کوئی کوڑے کے پاس بیٹھا ہوا، کوئی سڑک پہ بیٹھا ہوا، لباس کو دیکھیں گے، دوسری چیزیں دیکھیں گے، لگے گا یار ایسے ہی کوئی ملنگ صاحب، کوئی فقیر صاحب، مگر وہ اگر واقعی اللہ والا ہے تو اپنا کام کر رہا ہے، اس کو جو شان حاصل ہے وہ اس کا مقام میری آپ کی سمجھ میں آ سکتا نہیں۔ پھر ملامتی لوگ ہوتے ہیں، یہ بھی ایک اولیاء میں سے گروہ جس کو ملامتیہ کہتے ہیں۔ یہ کیا کرتے ہیں؟ یہ دکھاوے سے بچتے ہیں، جس کو ریا کہتے ہیں نا، دکھاوا، اس سے بچتے ہیں اور خالص ہونے میں کوشش کرتے ہیں۔ یہ ان کے جو کمالات ہوتے ہیں باطنی، ظاہری شکستہ حالی کے پردے میں یہ پوشیدہ رکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کسی کو سمجھ نہ آئے، بظاہر ایسے انداز میں رہیں گے کسی کو پتہ ہی نہ چلے کہ یہ واقعی کوئی پہنچا ہوا کوئی ولی اللہ شخص ہے۔ تو ظاہر دیکھنے والے، ظاہر بین ان کو دیکھ کر غلط رائے قائم کر لیتے ہیں، ارے یار یہ تو دیکھو ایسا کر رہا ہے، ایسا کر رہا ہے، یہ کہاں سے ولی ہوگا۔ تو یہ چونکہ ملامتی ہوتے ہیں، سنگین الزام ان پہ کبھی لگ جاتے ہیں، کبھی لوگ فتوے لگا دیتے ہیں، کبھی کچھ کر دیتے ہیں، مگر چونکہ وہ کام کر رہے ہیں اپنا، ان کی جو ڈیوٹی ہے وہ کر رہے ہیں، وہ فتووں کی پرواہ کرتے نہیں، بلکہ جو ان کا کام ہے وہ اس کو پوری طرح ادا کرتے ہیں۔ مجنوں کا نام سنا؟ پوچھ رہا ہوں، فرضی کردار نہیں، اصل اس نے بھی یہی طریقہ لیا تھا نا، کہ وہ عشق مجازی کے روپ میں لوگوں کو عشق حقیقی سکھانے آیا تھا، وہ بھی ولی اللہ تھا۔ لوگ اس کو صرف کہانی کے طور پر یاد کرتے ہیں کہ لیلیٰ کا عاشق تھا، تو لیلیٰ کی وجہ سے اس نے جو سکھانی تھی بات، وہ بھی ملامتی انداز اختیار کیا تھا۔ اب بات آتی ہے قلندر کی، ہمارے ہاں قلندر کا لفظ بھی بولا جاتا ہے۔ یہ صوفیہ کے نزدیک بہت اونچا مقام ہے قلندر ہونا۔ یہاں ایک بات کر دوں، لوگوں میں ڈھائی قلندر مشہور ہیں، کتنے پھر کہیے گا، یہ جس کسی نے بنائی ہے یہ غلط بات ہے۔ وہ جی ایک تو ہو گئے جناب حضرت بو علی قلندر، ایک ہو گئے حضرت شہباز قلندر، اور حضرت رابعہ بصری کا نام لے کے ان کو کہ جی آدھا عورت آدھی تو آدھا قلندر، یہ لوگوں نے کہانی بنا لی ہے۔ قلندر اور بھی بہت ہوئے ہیں، صرف یہی نہیں، اور بھی بہت ہوئے ہیں۔
یہ لفظ سوریانی زبان میں اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے، سوریانی زبان میں اللہ کے ناموں میں سے ایک نام، اور وہ حالات، مقامات اور کرامات سے تجاوز کرتا چلا جاتا ہے، عالم سے مجرد ہو کر اپنے آپ کو گم کر دیتا ہے۔ جب صوفی کوئی ولی منتہی ہو جائے، یعنی انتہا کو پہنچ جائے اور اپنے مقاصد میں کامیاب ہو جائے، اس کو قلندر کہتے ہیں۔ ہمارے ہاں تو کوئی صرف بال ہی لمبے چھوڑ دے تو قلندر، کسی نے کوئی زیادہ کپڑے پہن لیے تو قلندر، کم پہن لیے تو قلندر، کیونکہ آج کل ولایت یا زیادہ پہن لینا یا کم پہن لینا، ننگے ہو جاؤ یا زیادہ پہن لو، لوگوں نے اس کو سمجھ لیا، یہ قلندری، قلندری۔ یہ لوگ دنیا کو حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں، یہ ان کے نزدیک دنیا کی کوئی حقیقت، مکھی اور مچھر کے پر کے برابر بھی دنیا۔ آپ دیکھیں گے ان کو، کھائیں گے تو کھاتے رہیں گے، نہیں کھائیں گے تو پتہ ہی نہیں ہوگا کھانے کا، پہن لیں گے بہت عمدہ پہن لیں گے، ورنہ 50 جوڑ لگے ہوں گے۔ تو وہ لوگ ہوتے ہیں، یہ لوگ ان کو بھلے ہلکا سمجھیں، اگر وہ واقعی قلندر کے مقام پر ہے تو پھر اس کا درجہ کتنا ہے۔ یہ قلندر یوں سمجھیں کہ باقی سمندر قطرہ ہے، یہ قلندر پورا دریا ہے۔ یہ سمجھانے کے لیے بات کی ہے۔ بڑے بڑے عمدہ نقطے کتابوں میں بیان ہوئے کہ قلندر کون ہوتے ہیں، ان کی پروازیں کتنی ہوتی ہیں، ان کو نبی پاک سے تعلق کتنا ہوتا ہے، یہ اللہ کی وفا میں، اللہ کی محبت میں کتنے آگے ہوتے ہیں، میں اور آپ اس کا اندازہ کر سکتے نہیں۔ یہ سارے سلسلے سن لیے آپ نے، تھوڑا سا ٹائم تو لگا مگر کچھ درجے آپ کو سنا دیے۔ غوث پاک کو اللہ نے یہ سارے درجے عطا کر دیے، اسی لیے ان کو غوث اعظم کہا جاتا ہے۔ وہ غوثوں کے غوث، قطبوں کے قطب، ولیوں کے ولی، پیروں کے پیر۔ خود فرماتے ہیں الانس لہم مشائخ والجن لہم مشائخ والملائکۃ لہم مشائخ وانا شیخ الکل۔ کہتے ہیں انسانوں کے بھی استاد اور پیر ہیں، جنوں کے بھی پیر ہیں، فرشتوں کے بھی پیر ہیں، اللہ نے مجھے سب کا پیر بنایا ہے۔ وہ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ نے شان عطا کی ہے، بولو اللہ کی عطا کی ہوئی شان مانیں گے یا نہیں مانیں گے؟ کتابیں پڑھنی ہو نا تو پڑھیں، آپ کو تصوف کی کتابیں ایسی کہ سر پٹکتے رہ جاؤ، جملے نہیں سمجھ آتے، اصطلاحات پر کتنی محنت ہوتی ہے۔ آج کوئی اٹھ کے کہہ دیتا ہے جی مجھے یوں جلوے ہوتے ہیں، پہلے حیثیت تو بتا بھائی۔ میں نے آپ کو نشانیاں بتا دیں، پہلی بات کیا ہے یاد رکھنا ہے کہ جاہل ولی ہوتا، شریعت و سنت کا پابند ہونا ضروری، عقیدے صحیح ہونا ضروری، اور معلومات اتنی تو ہوں کہ وہ پہچان لے۔ اب ہر مسلمان کو اتنا علم ہونا چاہیے کہ وہ حرام حلال کی تمیز کر سکے، کہ میں کون سا ایسا کام نہ کروں کہ میں اسلام سے نکل جاؤں۔ اس کو پتا ہو کہ میں یہ کام کروں گا تو نکل جاؤں گا، تو مجھے یہ کام نہیں کرنا۔ اتنی معلومات تو ہو نا، اتنی سمجھ تو ہو۔ آج کل جتنے مداری بیٹھے ہیں، ان کو قیاس نہ کرنا، ان کو نہ سوچنا، اللہ تعالیٰ نے جس کو ولی بنایا بڑی شان عطا فرمائی۔ یہ فرمان اللہ تعالیٰ کا ہے، بار بار آپ نے سنا ہے، یہ اللہ کا فرمان قرآن میں تو نہیں ہے، نبی کی زبان سے ہمیں ملا کہ حضور نے فرمایا، اللہ فرماتا ہے۔ اس کو حدیث قدسی کہتے ہیں، اس پر کوئی اختلاف نہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرا بندہ نوافل کی کثرت کر کے میرے قریب ہوتا رہتا ہے،
नवाफिल जमा नफल की नफल इजाफी इबादत को कहते हैं, जो रज़ाकाराना की जाए तो वो अल्लाह की रज़ा के लिए जब बंदा मोहब्बत जाहिर करेगा। एक तो है ना ड्यूटी, फ़र्ज़ है, वाजिब है, सुन्नत मुअक्कदा, वो तो पढ़नी पढ़नी है, तो शौक़ होगा, मोहब्बत होगी तो नफल पड़ेगा। तो जब नवाफिल की कसरत करेगा, अल्लाह फरमाता है मेरे करीब होता रहता है, हत्ता यतक़र्रबु इलैया, यहाँ तक कि वो मेरे करीब हो जाता है। फिर क्या होता है, मैं उसको अपना प्यारा बना लेता हूँ। बंदा मोहब्बत जाहिर करे सच्चाई के साथ, अल्लाह फरमाता है मेरे करीब हो जाता है, फिर मैं उसको अपना प्यारा बना लेता हूँ। फकुंतु समअहु लज़ी यस्मअु बिही, फिर अल्लाह फरमाता है उसके कान मैं बन जाता हूँ जिससे सुनता है, फिर उसकी आँख मैं बन जाता हूँ जिससे देखता है, फिर उसकी ज़बान मैं बन जाता हूँ जिससे कलाम करता है, उसके हाथ मैं बन जाता हूँ जिससे पकड़ता है, उसके पाँव मैं बन जाता हूँ जिनसे चलता है। क्या मतलब, बंदा खुदा नहीं बन जाता, खुदा बंदे में दाखिल नहीं हो जाता, बंदा बंदा ही रहता है। मगर होता क्या है, आंख बंदे की कुव्वत खुदा की, कान बंदे के कुव्वत खुदा की, हाथ बंदे का कुव्वत खुदा की, जबान बंदे की कुव्वत खुदा की, पांव बंदे के कुव्वत खुदा की, फिर वो बंदा दूरो करीब देखता सुनता तसर्रुफ करता है। बैठा हो बगदाद में, दरिया में डूबते जहाज को पार लगा देता है। बात समझ में आई, क्यों? अल्लाह फरमाता है मैं उसके हाथ बन जाता हूँ, तो हाथ बंदे के उसमें आ जाए कुव्वत खुदा की, तो फिर वही काम होते हैं या नहीं होते। मैंने समझाने के लिए पहले भी आपको बताया, फिर बता रहा हूँ। लोहा और चीज़ है, आग और चीज़ है। लोहे का इतना टुकड़ा लेकर आप आग में डाल दो तो आग उस पर अपना असर चढ़ा देगी, गालिब हो जाएगी, वो आग में तप कर आग जैसा लगेगा। हालांकि वो क्या है, लोहा। आग और चीज है, लोहा और चीज है, दोनों मखलूक है। अब आग ने उस पर इतना असर चढ़ा दिया कि जो काम आग करती है वो तपा हुआ लोहा करेगा या नहीं करेगा? आप खुद भी कहेंगे आग हो रहा है, आग के साथ आग हो गया, अब आप उसको हाथ नहीं लगा सकते, आप किसी चीज से पकड़ेंगे कि इसमें आग की, आग का असर आ गया, आप उसको निकाल के बाहर रख दें, थोड़ी देर में ठंडा होके वो फिर लोहे का लोहा, अब वो काम नहीं कर रहा। लेकिन जब आग में था, आग ने असर चढ़ा दिया, तो अब वो आग जैसा काम करने लगा या नहीं लगा? पता क्या चला, मखलूक में इतनी ताकत है अपना असर चढ़ा दे और वही काम करने लग जाए जो उसका काम। तो जब मखलूक का असर इतना, तो जो खालिक के रंग में रंगा जाए, फिर खालिक का असर उस पर होता है, और ऐसा असर होता है कि बंदे का देखना सुनना, खुदा का देखना सुनना, क्योंकि अल्लाह फरमाता है उसकी आंख उसके कान मैं बन जाता हूँ। फिर हाथ बंदे के होते हैं कुव्वत खुदा की, वो कदम लंबे उठाए, उसके लिए फिर ये फासले कोई चीज़ ऊंची गई है नहीं है। आप एक सैटेलाइट छोड़ते हैं, वो हरकत भी नोट करता है, वो आवाज़ भी कैच करता है, उसकी जितनी रेंज है, जितनी रसाई है, उसमें वो काम कर रहा है। इंसान के बनाए हुए सैटेलाइट की रेंज भी मानते हो, उसका इफ़ेक्ट भी मानते हो, तो जिसको रब ने बनाया है उसका असर क्यों नहीं मानते? रब जिसको दे ताकत, बताइए उसमें वो ताकत होगी या नहीं होगी? फलां चीज़ खाओ इसमें जनाब ये कुव्वत है, फलां चीज़ खाओ इसमें ये कुव्वत। रोज़ाना सुबह शाम आप सोशल मीडिया में भी देख लें, फलाना फल खाएं तो ये ताकत, फलाना खाएं तो ये ताकत, तो ये तासीर किसने रखी है? तो जो चीज़ों में तासीर रख रहा है वो अपने बंदों में भी तासीर रखता है। ये मैंने इसलिए बातें आपको सुना दी कि लोग ये समझते हैं कि जी हम पता नहीं कहाँ से कहानियाँ ले आते हैं, कौन सी कहानियाँ बना दी हैं। ये कहानियाँ नहीं हैं, ये रियलिटीज़ हैं, ये हकायक हैं, ये वो बातें हैं।
कि जब तक आपको किसी अल्लाह वाले की सोबत नहीं मिलेगी ये बातें समझ। कुरान हदीस पढ़ेंगे तो समझ आएगी किसी अल्लाह वाले के पास बैठ के, वरना ये बातें समझ आ सकती नहीं। अच्छा आप देखे तवज्जो, कुरान से सुनाऊं। हजरत मरियम, सब कहें अलैहिस्सलाम, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा, उनकी वालिदा का नाम हन्ना। उन्होंने मन्नत मानी थी, मेरे पेट में जो बच्चा है मैं उसको अल्लाह के घर की खिदमत के लिए छोड़ दूंगा, मतलब उसको वक्फ कर दिया, अभी बच्चा पैदा नहीं हुआ। बजाय लड़के के हो गई लड़की, नाम रखा मरियम। मरियम कहते ही अल्लाह के घर की खादिमा, वो बैतुल मक़दस जो उस वक़्त काबा था वहाँ छोड़ दिया। हजरत ज़करिया उनके मामू लगते थे रिश्ते में, उन्होंने किफालत, वकफ़ला ज़करिया, कुरान से सारा वाक़या सुना रहा हूँ अपनी तरफ से नहीं, उन्होंने उनका खाना पीना अपने ज़िम्मे ले लिया, वो नाश्ता खाना वक्त पे लाते थे। एक दिन खाना लाने में देर हो गई, अल्लाह ने फरिश्ते को हुक्म दिया जन्नत से फल ले जाओ, मेरी बंदी को भूख लगी है। फरिश्ते को आने में देर लगती है? ऊंची जोर से कहे ना, क्यों? अल्लाह ही ने बनाया ना, आपको कहीं जाना हो बड़ा टाइम लगेगा, हवाई जहाज से भी जाएं तो टाइम लगेगा, रॉकेट से भी जाएं तो टाइम लगेगा, अपालो से भी जाएं तो टाइम लगेगा, आपको पेट्रोल भी चाहिए, ईंधन भी चाहिए, ख़ास आपको एक एटमॉस्फियर चाहिए सांस लेने के लिए, ऑक्सीजन का सिस्टम, क्योंकि आप 14 किलोमीटर पता नहीं कितने कहते हैं ऊपर चले जाएं तो उसके बाद हवा का कोई तसव्वुर नहीं है, वहाँ पर बड़े मसले, कोई हिस्सा है वो बड़ा गर्म है, कोई हिस्सा है बड़ा ठंडा है, आप इन कपड़ों में इस तरह वहाँ जाएँ तो ज़िंदा नहीं रह सकते। फरिश्ते आते जाते हैं या नहीं? ऊँची, किसने दी है उनको ताकत, किसने बनाया है निज़ाम? तो वो अपने बंदों को अता कर दे तो हम इनकार कर सकते नहीं। आपकी साइंस बना ले तो मान लेंगे, रब बनाए तो नहीं मानेंगे, कैसी बात है? चले मैं ज़्यादा बहस में नहीं पड़ता। लीजिए जनाब, हजरत मरियम को लगी भूख, अल्लाह ने फरिश्ते को हुक्म दिया जन्नत से फल ले जाओ। जब वो फल लाया तो इत्तफाक से उस इलाके में उन फलों का उस वक्त मौसम नहीं, सीजनल होता है ना सीजनल फ्रूट, वो सीजनल नहीं थे, गैर मौसम, दूसरे मौसम के थे। वो हजरत मरियम के पास लाके रख दिए फरिश्ते ने। हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम जब तशरीफ लाए तो क्या देखा कि वहां पर फल रखे हुए जिनका मौसम नहीं है, तो उन्होंने पूछा या मरियम अन्ना लके हाजा, मरियम ये मैं तेरे पास जो फल देख रहा हूं ये कैसे कहां से आए? कालत हुआ मिन इंदिल्ला, उन्होंने कहा ये अल्लाह की तरफ से आए हैं। किसकी तरफ से आए हैं? ऊंची, कितनी देर लगी आए? आंख झपकने से पहले जिब्रील अमीन सिदरा से जमीन पर आ जाते हैं, फल आ गए। हजरत ज़करिया घर से निकलने में टाइम लगा, पहुंचे लेकिन फरिश्ता खटाखट आ गया। निजाम है या नहीं है? ऊंची है ना? तो अब हजरत, अब यहां दूसरी बात भी सुन ले, जब वो फल वहां आए, हजरत ज़करिया नबी हैं, कुरान पढ़ो, हुनालिका दा ज़करिया रब्बा, ये मैं आपको वो बातें याद करा रहा हूं कि अगर आपने याद कर ली दूसरे को आपको जवाब देने में बड़ी जुरत होगी, यकीन होगा। हुनालिका दा ज़करिया रब्बा, वहीं हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने खड़े होकर दुआ की, क्यों? कि जहां अल्लाह की नेमत आए, जो अल्लाह के वली की जगह हो, जहां नेमत आए वहां दुआ कबूल होती है, वहां दुआ। फिर कहिए, ये जो अल्लाह वालों के मज़ारों पे जाके हम दुआ करते हैं, क्योंकि वहाँ दुआ, वो अल्लाह वाले हैं, बरकत का मकाम है, दुआ अल्लाह हर जगह सुनता है, मगर कबूलियत की जगह है। अगर कोई कहे नहीं है तो फिर मक्का मुकर्रमा में मुल्तज़म पे जाके दुआ करना, फिर मकाम इब्राहिम पे दुआ करना, सफ़ा मरवा पे दुआ करना, फिर अराफात पे दुआ करना, फिर इसका क्या जवाब लाओगे?
تو جگہ خاص ہوتی ہیں، تو اللہ والوں کے مقام دعاؤں کی قبولیت کے مقام ہیں، کیونکہ وہاں اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ تو حضرت مریم کے لیے پھل آئے یا نہیں آئے؟ اچھا جی، حضرت مریم کو جس وقت وہ وہاں ان کی ماں نے چھوڑ دیا تو وہاں رہیں، اب ان کو کھانا پینا چاہیے۔ کھجوریں کس موسم میں لگتی ہیں؟ گرمی میں، دھوپ سے ہی ان کو مٹھاس ملتی ہے، ان کے اندر تاثیر آتی ہے، پھل جو ہیں وہ دھوپ سے تیار ہوتے ہیں۔ اللہ نے تازی کھجوریں حضرت مریم کے لیے اگا دیں، تازی کھجوریں جو موسم نہیں تھا۔ تو ساقط علیہ کی روتبن جنیہ، روتب تازہ کھجور کو، جس کو پنجابی والے ڈوکے اور اردو والے کھجی کہتے ہیں نا، جو پیلی سی نظر آتی ہے آپ کو، تو وہ تازہ کھجور ہیں۔ اللہ تعالی جس کے لیے چاہے نظام بدل دیتا ہے یا نہیں بدل دیتا؟ اونچی گئی ہے۔ ابھی آپ نے مجھ سے جمعے میں بھی سنا، بار بار سنا، پوری میں نے وہ سورت کی تفسیر بیان کی ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو خدود نے آ کے خبر دی، ایک ملکہ ہے، اس کا نام، وادی کا نام سبا ہے، بلقیس عورت کا نام ہے، وہ اور اس کے ساتھی سورج کی پوجا کرتے ہیں، اس کا جو عرش ہے نا، تخت، عرش کا لفظ آیا، وہ بہت عظیم ہے، بہت بڑا ہے، بڑا شان والا، اس میں 500 کرسیاں، اتنے ہیرے، اتنے جواہرات، سونا، چاندی، کیا کچھ لگا ہوا ہے۔ حضرت سلیمان نے سن کے اس کو ہی کہا کہ لے یہ میرا خط لے اور جا اس کو دے دے، تو دیکھ کے آیا نا، جا اس کو خط دے دے۔ حضرت سلیمان نے خط لکھا، وہاں خط گیا، عورت نے پڑھا، پڑھنے کے بعد ساتھیوں سے مشورہ کیا اور حضرت سلیمان کو جواب بھیجا کہ میں آپ کی فرما بردار بننے آ رہی ہوں، مسلمان ہونے آ رہی ہوں، کیونکہ حضرت سلیمان نے یہی لکھا تھا نا، اللہ تعالو علیہ واتونی مسلمین، مجھ پر بڑائی نہ چاہ، آ کے میری فرما بردار بن جا۔ لیجئے جناب، حضرت سلیمان علیہ السلام جب وہ عورت وہاں سے روانہ ہو گئی، پہنچنے والی ہے، سفر کر لیا، حضرت سلیمان اپنے درباریوں سے فرماتے ہیں اس کے آنے سے پہلے پہلے اس کا تخت کون میرے پاس لاتا ہے؟ ایک مہینے کے جانے کا رستہ، ایک مہینے کے آنے کا رستہ، اتنا بڑا تخت کے 500 آدمی ہلائے تو مشکل سے ہلے، وہ اتنا بڑا تخت حضرت سلیمان اپنے درباریوں سے فرما رہے ہیں، کون لائے گا؟ حضرت سلیمان کی حکومت جن پر بھی تھی، ایک جن بولا بڑا طاقتور، میں لے آؤں گا۔ کیا، کتنی دیر میں؟ آج کے آج۔ آپ کا دفتر کا ٹائم ختم نہیں ہوگا، آپ اپنی جگہ پہ بیٹھے رہیں گے، میں لے آؤں گا۔ ان کا جس طرح صبح فجر سے زور تک، جس طرح ہمارے ہاں 8 سے 4، 9 سے 5 دفتروں کا ٹائم، حضرت سلیمان کا ٹائم تھا، اس نے کہا آج کے آج، سیم ڈے ڈیلیوری، آج کے آج لے آؤں گا۔ حضرت سلیمان فرماتے ہیں مجھے اس سے بھی پہلے چاہیے۔ تو حضرت سلیمان کے درباریوں میں ایک اللہ کا ولی موجود، حضرت سلیمان کا امتی موجود، اس نے کہا میں لاتا ہوں، ایک مہینے کے جانے کا رستہ، ایک مہینے کے آنے کا رستہ، 500 آدمی مل کر اٹھائیں، تخت اٹھے نہیں، میں لاتا ہوں۔ کتنی دیر میں؟ جن نے کہا تھا کہ آج کے آج۔ اس کا نام آصف بن برخیہ، کتاب کا کچھ علم اس کے پاس تھا، اس نے کہا میں آج کے آج لے آؤں گا۔ کتنی دیر میں؟ قبل ان یرتد الیک طرف، آپ آنکھ نہیں جھپکیں گے، میں لے آؤں گا۔ قرآن ہے، قرآن ہے، ادھر ادھر کی بات نہیں، شک شبے والی کوئی گنجائش ہی نہیں، قرآن ہے۔ اللہ اپنے بندوں کو طاقت دیتا ہے یا نہیں دیتا؟ 2 مہینے کا جو سفر ہے، اتنا وزنی ایک شخص، حضرت سلیمان نے کہا لاؤ، اس نے کہا لیجئے، رکھا۔ فلما رآہ مستقرا عندہ، حضرت سلیمان نے کہا لاؤ، اس نے کہا نا آپ جھپکنے سے پہلے لے آؤں گا، فرمایا لاؤ، اس نے کہا لیجئے، رکھا۔ حضرت سلیمان دیکھ رہے ہیں تخت ان کے پاس رکھا ہوا ہے،
जाते नहीं देखा, आते नहीं देखा। अरे तू वहाँ गया था, उसकी कोई सिपाही होंगे, कोई फौज होगी, हिफाजत का इंतज़ाम होगा, तू अंदर कैसे गया, तूने तख्त उखाड़ा कैसे, लाया कैसे, कोई सवाल नहीं किया। फरमाया हाजा मिन फ़ज़ल रब्बी, ये मेरे रब के फजल में से है। कुरान से पता चल गया अल्लाह वाले अल्लाह की अता से बहुत कुछ कर सकते हैं। कुरान से सबूत दे रहा हूं, मिला या नहीं मिला? ऊंची। अच्छा, अब जो अगली बहसें हैं अगर उसी पे टाइम लगा दूं तो फिर मैं, चूंकि आपका जहन साफ रखना चाहता हूं, आप शक शुबे ना पड़े, इसलिए कुछ बातें दोहरा रहा हूं। कहते हैं जी जिंदा वली मदद कर सकता है, मुर्दा नहीं कर सकता। ये कहते हैं ना, वफात पाने के बाद उनको पुकारना, उनके पास जाना, उनकी मदद का तसव्वुर कि मुर्दा नहीं कर सकता। तो मैंने कहा फिर 50 नमाजें पढ़ा करो, 45 मुआफ हुई हैं एक वफात पाए हुए नबी की मदद से। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर गए, वापस आ रहे थे, छठे आसमान पर हजरत मूसा ने रोक लिया, कितनी नमाजें फर्ज हुई हैं? 50। उन्होंने कहा नहीं पढ़ी जाएंगी, मेरी उम्मत पे 2 फर्ज हुई थी, वो 2 नहीं पढ़ते थे, जाओ। हजरत मूसा मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 2000 साल, तकरीबन 2000 साल पहले वफात पा चुके, मदद की या नहीं की? ऊंची ऊंची। तो जो कहते हैं वफात के बाद मदद नहीं हो सकती, क्या जवाब देंगे? फिर मैं यही कहूंगा 50 पढ़ा करो, क्योंकि 45 माफ हुई हैं मदद से, और मदद भी किसकी? वफात पाए हुए नबी की। और तुम वफात पाए हुए नबी की मदद मानते ही नहीं हो, तो फिर 50 पढ़ो। समझ आ रही है बात? मैंने अभी किसी और की बात नहीं की, अभी तो सिर्फ एक बात की है, वरना अनफासुल आरिफीन पढ़ूं, थानवी साहब की किताबें पढ़ूं वफात के बाद, मेरी किताब मज़ारात व तबर्रुकात पढ़ लो, सारी उन्हीं लोगों के हवालों से भरी हुई, उन्होंने खुद लिखा है। नहीं नहीं, थानवी साहब कहते हैं हमारे पीर साहब हाजी इमदादुल्ला, उनके पीर साहब हाजी नूर मोहम्मद, तो हमारे पीर साहब ने कहा मेरी वफात के बाद तुम्हें मेरी कब्र से भी वही फैज मिलेगा जो मेरी जिंदगी में मुझसे मिलता है। 14वीं सदी में तुम्हारे पीर के लिए तुम खुद लिखो, और मैं गौसे पाक के लिए लिखूं तो फिर तुम्हें मिर्चें नहीं लगनी चाहिए। फिर तुम भी मान लो कि अल्लाह के वली अल्लाह की अता से जिंदा होते हैं और मदद करते हैं। ये भी मुँह पूरा मौजू है, इस पर मैं आपको एक नहीं 50 वाकयात सुना दूं, और नहीं तो हमारे पास तो कसीदा बुर्दा शरीफ मौजूद है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तकरीबन 500 साल के बाद मिस्र में बिस्तर पर बैठकर इमाम बोसीरी नबी को पुकार रहे हैं, नबी ने मदद की या नहीं की? ऊंची। तो जो लोग कहते हैं नहीं करते, तो फिर इनको दीन मालूम नहीं। तो ये हेर फेर करना के दूर से नहीं करते, बाद अज वफात नहीं करते, मैंने इनका भी आपको मुख्तसर जवाब दे दिया। अब आपने दर्जे सुन लिए, दर्जे दर्जे सुन लिए, अब आपको कितनी हदीसें सुनाऊं, उसमें ये गौस का लफ्ज, बुदला का लफ्ज हदीसों से सुनाऊं। अल्लाह वालों के लिए ये हदीस मौजूद है कि जी ये वो हैं जिनकी वजह से बारिशें होती हैं, मुल्क शाम में फरमाया कितने अब्दाल हैं, उनकी वजह से बारिशें होती हैं, उनकी वजह से तुमसे बलाएं टलती हैं, तुमसे तुमसे। तो नबी पाक खुद फरमा रहे हैं कि इनकी वजह से रहमत होती है, इनकी वजह से बरकतें होती हैं। तो अब पता चल गया कि अल्लाह वाले अल्लाह की अता से बहुत शान वाले हैं, कोई शुबा नहीं। तो जो लोग नहीं मानते, जो लोग नहीं मानते वो दीन को जानते जानते नहीं। मैंने इसमें से एक दो हदीसें अपनी किताब और आदे मशायख में नकल की, जिसको पढ़ना हो वहाँ पढ़ ले। तो ये तकरीबन मैंने 1.25 घंटा लगा के आपको औलिया के दर्जे, औलिया के मकाम, उनके फजाइल, उनकी शान, उसकी कुछ झलकियाँ बता दी। अब
अल्लाह ताला के मानने वाले, अल्लाह को अपना रब मानने वाले, माबूद मानने वाले जान लें कि रब ने अपने बंदों को कमालात अता फरमाए हैं, फरमाए। मैं हाथ हिला रहा हूँ, किसने कुव्वत दी है? मैं बोल रहा हूँ, किसने कुव्वत दी है? एक साइंसदान साइंस की कोई चीज़ बना रहा है, उसकी अकल में कुव्वत किसने दी है? सब रब के ही करम से है। तो जो रब हमें दे रहा है, अपने प्यारों को कितना देगा? और कितना देता है हम शुबा कर सकते? मैंने कहा ना, मैंने मिसाल दी आपको डॉक्टरों की, इंजीनियर्स की, सबकी। तो वो लोग जो शुबे में पढ़ते हैं उनको मालूम। कुछ लोग कहते हैं नहीं जी कुछ नहीं, क्योंकि उनके अंदर वली है कोई नहीं, तो उनका सीधा सा काम इनकार कर दो, उनमें कोई वली नहीं। और हमारे तो वली, हमने तो खुद अपनी आंखों से देखे हुए हैं, उनके कमालात देखे हुए हैं। 14वीं सदी में नबी पाक के गुलामों की शान देखी हुई है, तो फिर अंदाजा करो गौसे पाक की कितनी शान होगी। और ये तमाम बातें कुरान हदीस में मौजूद हैं। रब जिसको दे हम मानते हैं। ये किताब है मेरे पास, जुबदतुल आसार, आपको नजर आ रही होगी। ये तलखीस है बहजतुल असरार की जी। ये देखें जी, इधर भी देख लें, जुबदतुल आसार इसका नाम है। तलखीस है बहजतुल असरार की। ये बहजतुल असरार जो किताब है, ये सैयदना गौसे आजम रदी अल्लाह ताला अन्हो के बारे में ऐसी किताब के खुद थानवी ने लिखा कि ये बेहतरीन और मुस्तनद किताब है। इमाम शतनौफी की लिखी हुई, यानी उस किताब में कोई शक नहीं, सही लिखी हुई। ये उसका खुलासा किया है शेख मुहक्किक हजरत शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह ने, जिनको रोजाना नबी पाक की जियारत होती थी। दिल्ली में आपका मजार शरीफ है। ये उस किताब को मैं आपके सामने, उसका तर्जमा है जुबदतुल आसार, पाकिस्तान में छपी हुई मिलती है। ये सैयदना गौसे आजम के हालात में लिखी हुई किताब में से कुछ बातें छांट कर निकाल कर लोगों को बताने के लिए मैं उसमें से आपको दो तीन बातें सुनाऊंगा। बरकत के लिए पहले आपने सुना हुआ है बहजतुल असरार किताब के मुसन्निफ का नाम मुल्ला नूरुद्दीन अबिल हसन अली इब्ने यूसुफ अश्शाफ़ई, इमाम शतनौफी कहते हैं उनको, और इमाम ज़हबी, इमाम शम्सुद्दीन ज़हबी, जो किताबें पढ़ने वाले हैं ना वो जानते हैं अल्लामा ज़हबी के नाम से। ये इतना बड़ा उस्ताद माना जाता है कि इसको मुहक्कुर रिजाल कहते हैं, यानी कसौटी के हदीस को पहचान लेता है कौन सी सही है और कौन सी नहीं। ये अल्लामा ज़हबी के लिए लोग कहते हैं। तो उनको, यानी रिजाले हदीस की सनद के हवाले से इनका नाम एक अथॉरिटी की हैसियत रखता है। लोग कहते हैं कि उन्होंने कह दिया है तो अब बिल्कुल कोई शक नहीं। उस ज़हबी ने इस किताब बहजतुल असरार की तारीफ की है। क्या मतलब? कि गौस पाक के, ये मैं गौस पाक की करामत ही कहूँगा कि गौस पाक के बारे में लिखी गई उस किताब के बारे में शुबा की गुंजाइश नहीं। वो हजरत गौस पाक जिनका नाम है अब्दुल कादिर। क्या नाम है? फिर कहिएगा, अब्दुल कादिर। अल्लाह के बहुत से नाम, आप तो 99 कहते हैं ना, अल्लाह के नाम बहुत से हैं, गिने नहीं जा सकते, इतने हैं। अल कादिर उसके नामों में ऐसा नाम जो बाकी सारे नामों में क्या खसूसियत रखता है। अल कादिर का मतलब सब कुछ करने वाला, सब कुछ कर सकने वाला। तो अब मेहरबानी, दूसरे नाम सारे, वो इस एक नाम में सारी बातें आ जाती हैं। वो रब मेरा अल कादिर है और इस बंदे का नाम अब्दुल कादिर है। उस अल कादिर के जलवे जाहिर होते हैं तो अब्दुल कादिर से होते हैं। उस रब की
تجلیات نظر آتی ہیں تو عبد القادر میں نظر آتی ہیں۔ ان کا نام ہے عبد القادر، باپ کی طرف سے امام حسن کی اولاد ہیں، امام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے، حضرت سیدنا امام حسین کے بڑے بھائی، امام حسن کی اولاد ہے۔ اور ملا علی قاری نے ایک بات لکھی ہے کہ غوثیت، مقام غوثیت، یہ امام حسن سب سے پہلے غوث اعظم، پھر ان سے فیض ملا غوث پاک کو، اور آگے یہ درجہ ملے گا امام مہدی کو، یعنی یہ ان کی اولاد میں یہ خاص شرف پایا جاتا ہے۔ بہرحال سنیں، سیدنا غوث اعظم کے والد کا نام ہے موسیٰ۔ کیا نام ہے؟ والدہ کا نام کوئی بتائے، خوشی ہوگی مجھے، فاطمہ۔ کیا نام ہے؟ ام الخیر کنیت ہے، والد کی کنیت ابو صالح۔ حضرت غوث پاک اور ایک ان کے بھائی، نام معلوم ہے؟ عبداللہ۔ کیا نام ہے؟ دو بھائی غوث پاک کے، وہ عمر میں چھوٹے تھے۔ یہ گھرانہ ہے۔ حضرت موسیٰ کا ایک لقب ہے جنگی دوست۔ کیا لقب ہے؟ جنگی دوست۔ وہ اللہ کی راہ میں جہاد کو بہت زیادہ پیارا رکھتے تھے۔ قصبہ جیلان جو بغداد کے مضافات میں آگے، وہاں آپ کی پیدائش ہوئی۔ یکم رمضان المبارک کو 470 ہجری، کون سی؟ پھر کہیے گا، 470 کے عدد بنائے تو عشق بنتا ہے۔ کیا بنتا ہے؟ اور 91 سال عمر پائی تو کمال بنتا ہے، عشق سے شروع ہو کے کمال تک، کیونکہ 91 برس جمع کر لیں 470 میں تو 561 ہو جائے گا، 91 برس عمر پائی ہے۔ غوث پاک کب پیدا ہوئے؟ یکم رمضان کو۔ کب؟ کچھ کہتے ہیں جی اس شب رمضان میں، اور کچھ پہلی رمضان، لیکن پہلی رمضان کی باتیں زیادہ دھیان سے سننا، مسئلہ کرنے لگا ہوں تاکہ دنیا بھر میں جو لوگ مجھے سن رہے ہیں ان کو یہ مسئلہ معلوم ہو جائے۔ جب غوث پاک پیدا ہوئے، آپ کی والدہ ماجدہ کی عمر 60 برس تھی۔ کتنی؟ 60 برس۔ شادی کے 40 برس کے بعد، شادی کے 40 برس، شادی کے، ایک بار پھر، شادی کے، آج ادھر نکاح ہوا، اگلے مہینے پوچھتے ہیں آج ہی کوئی خوشخبری، سال گزر جائے اور کچھ نہ ہو تو ساس تو بہو کا جینا حرام کر دے، الا ماشاءاللہ سب ایک جیسے نہیں ہیں، پیچھے پڑ جائیں، ہیں؟ ارے جی چیک اپ کراؤ، پتہ کراؤ جی ادھر کا، وہ اس کے ذہن پر ایسا ڈال دیں کہ وہ بھی جناب ایک طرح سے بوجھ بن جائے، ہر وقت سوچے، پریشان رہے، جس کو اسٹریس کہتے ہیں آج کل انگلش میں، کہ جناب ہر وقت اس کو سوچوں میں ڈال دیا، اس کی وجہ سے جسم میں کمزوری، ٹیشوز میں کمزوری، نہیں بھی اگر کوئی چیز ہونی ہوتی تو وہ بھی ہو جاتی ہے، یعنی بیماریوں میں۔ تو اللہ کی عطا ہے اولاد، کس کی عطا ہے؟ پھر کہیے، تو جن کو اعتراض کرنا ہے اللہ پر کریں، بہو بیٹے پہ کیوں کر رہے ہیں اگر ان میں کوئی تکلیف نہیں ہے؟ کوئی اگر بیماری ہے تو علاج کرائیں، اور اگر نہیں ہو رہا، معاملہ سارے ٹھیک ہیں، بھائی بادل آئے ہوئے ہیں، پانی سے بھرے ہوئے، نہیں برس رہے تو کون نہیں برسا رہا؟ تو بادلوں کو برا کہو گے کیا، یا اللہ کے لیے کچھ کہو گے؟ کچھ کہہ سکتے ہو؟ اس کی رضا، اس کی مشیت۔ تو وہ تمام لوگ جو پڑ جاتے ہیں پیچھے، جی ابھی تک کوئی اولاد نہیں ہوئی، جی ابھی تک دیکھے جی دوسری شادی کرو، جی یوں کرو وہاں کرو، تو میں اس لیے بتا رہا ہوں، یہ اللہ کی دین ہے، وہ جب چاہے عطا فرمائے، کسی کو 10 سال بعد، کسی کو 20 سال بعد، وہ رب دیتا ہے۔ تو رب سے مایوس نہیں ہونا، کوئی بیماری ہے تو علاج کرانا ہے، لیکن بہو بیٹے کو تانے دینا درست درست
हाँ जी, बेटे में कमजोरी नहीं तो बेटी बहू का तो जीना हराम, और अगर बेटे में कमजोरी है तो फिर वो लाजमी बात है जी, उनको पता है अपना जो हाल। तो ये हमारे यहाँ कुछ गलत बातें। अच्छा जी, लड़का हो या लड़की, कौन पैदा करता है? हैं? हाँ जी, अगर लड़की हुई तो अपने घर चली जाना, वो बना रही है लड़की, पूछ रहा हूं। हैं? देखो जी, हमारे यहां तो लड़का होना चाहिए, लड़की हुई तो हमें नहीं चाहिए। ये जिस जो इस तरह की बातें करते हैं, बोलो उन लोगों को ईमानी लिहाज से क्या उन पे फतवा लगेगा, उनको अंदाजा नहीं है, उनको अल्लाह से डरना चाहिए। तो मैंने सिर्फ इसलिए कि ये दरमियान में बात आई आपको बता दूं। हजरत सैयदना गौसे आजम अभी कम सिन है, कम सिन का मतलब गिनती के लिहाज से उम्र छोटी, मदरसे जाते हैं तो आपके साथ साथ फरिश्ते चलते हैं और तलबा को मदरसे वालों को कहते हैं अल्लाह के वली के लिए जगह खाली कर दो। फरिश्ते साथ जा रहे हैं। आपने कुछ और बोलना है तो बोल लें, मैं तकरीर रोक देता हूं। हजार बार कहा है कि आवाज तो, और बुजुर्गों याद रखें, अल्लाह ताला अपने वलियों को जो शान अता फरमाता है वो उसकी आता। और आप सब ने सुना हुआ है कि गौसे पाक ने पैदा होते ही रोजे रखे, पैदा होते ही। गौसे आजम है वली हर आन में, छोड़ा माँ का दूध भी रमदान में, पूरे जिलान में मशहूर हो गया। सैयदों के यहां एक बच्चा हुआ है, रोजे रखता है। आपकी वालिदा माजिदा ने अपने शौहर से कहा सुबह से शाम तक ये बच्चा दूध नहीं पीता, शाम के बाद सुबह तक पीता है, मुझे तो लगता है रोजे रखता है। तो हजरत अबू साले आपके वालिद माजिद गौस पाक के, उन्होंने ये नहीं कहा कि मैं किसी चाइल्ड स्पेशलिस्ट, बच्चों के माहिर किसी डॉक्टर से पूछता हूँ, बच्चे को रोशनी का कोई असर तो नहीं है, क्या वजह है, क्या वो कोई मसला तो नहीं है, ये अंधेरे में दूध पीता है रोशनी में नहीं पीता, चेक कराए। नहीं, उन्होंने कहा अगर ये रोजे रखता है तो कोई ताज्जुब की बात नहीं, इसकी पैदाइश से कुछ अरसा पहले नाना जान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे ख्वाब में मिले। हुजूर ने फरमाया ए अबू साले, अनकरीब अल्लाह तुझे एक बेटा देगा जो मेरा भी बेटा होगा, जिस तरह मेरी शान नबियों में बुलंद है उसकी शान वलियों में बुलंद होगी। मुहम्मद का रसूलों में है जैसे मर्तबा आला, मुहम्मद का रसूलों में है जैसे मर्तबा आला, है अफजल औलिया में यूं ही रुतबा गौसे आजम का, मादरजात माँ के पेट से वली पैदा हुए। फितरी वहबी कस्बी आपको बता चुका, औलिया की किस्में शुरू में बता चुका,
बच्चे को नहीं पता होता दिन है या रात है, महीना कौन सा, साल कौन सा, मौसम कौन सा, मगर गौसे पाक जानते हैं ये रमदान का महीना है। इसमें रोज़ा फ़र्ज, और रोज़े की तारीफ ये कि सुबह सादिक से गुरूब आफ्ताब तक कुछ खाना पीना नहीं है, वो ये जानते हैं। जब एक दिन की उम्र में ये हाल, तो जब गौसियत के मकाम पर फाइज हुए होंगे तो क्या हाल होगा, तो जब बच्चों का ये हाल है आका का क्या हाल होगा। जो लोग एतराज़ करते हैं वो जानते नहीं, इन्हें कुछ खबर नहीं, इनके हिस्से में कोई खैर नहीं। सैयदना गौसे आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हो के वालिद का साया सर से उठ गया। ये अल्लाह ताला ने बहुत से की मिसालें, अल्लाह ताला इनको ऐसे मराहिल से गुजारता है क्योंकि इनसे बड़े काम लेने होते हैं। सैयदना गौसे आज़म की तालीम हो रही है, आपको पढ़ाया जा रहा है, मैं बहुत मुख्तसरन कर रहा हूँ। जब कभी खेलने को दिल चाहता है, खेलूं, आवाज़ आती है इलैया या मुबारक, मेरी तरफ आओ, फौरन माँ की गोद में आ जाते हैं, खेलते कूदते नहीं। बड़ा मशहूर वाकया, एक बैल, बैल जानते हो, पूछ रहा हूँ, हिंदुओं का बाप, गाय को माँ कहते हैं ना, उनका बाप हुआ है बैल। वो एक जानवर जा रहा था, बच्चे उसके पीछे लग गए, गौस पाक आ रहे थे मदरसे, आपने फरमाया मैं भी पीछे चलने लग गया, वो बैल रुक गया, वो जानवर, उसने गर्दन मोड़ के कहा ए अब्दुल कादिर, अल्लाह ने तुझे इसलिए नहीं बनाया, अल्लाह ने तुझे इसलिए नहीं बनाया, जानवर को पता है मेरे पीछे कौन चल रहा है। सैयदना गौसे आज़म नबी पाक की औलाद में हैं, हैं 450 साल के बाद आए हैं, और आज कोई कहे मेरे नबी को खबर नहीं 40 साल तक, तो बोलिए वो जाहिल है या नहीं है। ऊंची, यहाँ जानवर को पता है मेरे पीछे कौन चल रहा है, ये गौस पाक की बरकत थी, उस जानवर का कमाल नहीं था, ये भी गौस पाक का फैजान था। समझ आ रही है बात। सैयदना गौसे आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हो के वाकयात में है, उस्ताद ने पढ़ा के कहा तुम्हारा अभी इल्म का जो सफ़र है वो जारी रहना है, तलब ज़्यादा है, मेरे पास इतना इल्म नहीं, मुझे जितना आता था मैंने पढ़ा दिया है, तो तुम अब बगदाद जाओ, बगदाद इस वक्त सारी यूनिवर्सिटियाँ, सारे उलूम व फ़नून का मरकज़, वहाँ जाओ और इल्म दीन की तकमील करो, तुम्हारी तलब और ज़हानत बहुत ज़्यादा। उसने जो मशवरा दिया आके माँ को सुनाया, अम्मा जान उस्ताद साहब ये कह रहे हैं, अम्मा जान की उम्र 78 साल हो चुकी है, अम्मा जान को आके बात सुनाई, अम्मा जान उस्ताद ये कह रहे हैं, अम्मा ने ये नहीं कहा ठीक है उस्ताद को कहने दो, तुम यहाँ रहो, मेरा बुढ़ापा है, जब मैं नहीं होंगी चले जाना, नहीं, फरमाया बेटा तैयारी करो, दीन का इल्म हासिल करने के लिए सफर की, सफर की, मेरे बुढ़ापे को नहीं, तुम देखो तुमने पढ़ना है, आगे दीन की खिदमत करनी है, तुम तैयारी करो। तैयारी की, माँ ने कुर्ता सिया, माँ के पास 80 दीनार सोने के सिक्के, 40 दूसरे बेटे के लिए रख लिए, 40 बगलों में कपड़े के अंदर टांके लगा के सी दिए, क्योंकि पैदल सफ़र होता था, रास्ते में डाकू लूट लेते थे, कज़ाक वो लूट लेते थे, तो माँ ने कहा बच्चा जा रहा पढ़ने के, इसके काम आएंगे, कुर्ता सी दिया, ढीला ढाला। गौसे पाक अपना वाकया खुद सुनाते हैं, फरमाते हैं अभी मैं गिलान में ही पढ़ता था, काफिला जाने लगा हज को, मैं भी अम्मा के पास आया, अम्मा लोग हज को जा रहे हैं, मैं भी चला जाऊं, कहाँ जाना है फिर कहिए, सैर सपाटे को, पहाड़ों पर, फलाने शहर, फलाना मुल्क, नहीं हज को, अच्छी तरबियत हो, अच्छी माओं की औलाद हो, तो फिर इरादे भी ऐसे ही होते हैं, है तरबियत है, पाकीज़ा ग़िज़ाएं खिलाई हूँ, अम्मा जान मैं भी चला जाऊँ, माँ ने कहा बेटा अभी पढ़ने की उम्र है, पढ़ो, अल्लाह बहुत हज कराएगा, अल्लाह बहुत हज कराएगा, अभी पढ़ो। हम में से कोई होता तो जनाब 4 बर्तन तोड़ता,
मुंह बना के जी मैं कुछ नहीं, मैं बात नहीं कर रहा आपसे, मेरी एक फरमाइश पूरी नहीं की। हम तो माँ बाप से इसी तरह ही लड़ते हैं ना, कोई चीज ना मिले तो खाना नहीं है, ये है वो है, हैं फौरन मुंह बना के, जब तक चीज पूरी ना हो जाए माँ बाप को भले कुछ भी करना पड़े हम ठंडे नहीं होते। गौस पाक ने माँ का कहना कहा जी जैसा हुक्म। फरमाते जिस दिन काफिला जाना था मैं मकान की छत पे चढ़ गया, जाते हुए देखूं ये लोग हैं मदीना जाएंगे, मक्का जाएंगे, हज करेंगे, तवाफ करेंगे, सफा मरवा, मिना, मुजदलिफा, अराफात। तो मैं देख रहा हूं काफिला चला, चलते चलते आगे बड़ा धूल आने लगी, गुबार, फिर वो दो गुबार की वजह से लोग नजर नहीं आने लगे। फरमाते मेरी आंखों में आंसू आ गए, मैंने आंसू साफ करने के लिए आंखों पे हाथ फेरा, आंसू साफ करके जब हाथ हटाए मेरे सामने काबा था, मक्का मेरे सामने था, लोग तवाफ कर रहे थे, मुझे सारा मंजर दिखाया गया। रब ने गोया क्या फरमाया, मैं अल कादिर, तू अब्दुल कादिर, तू मेरा प्यारा, तूने ख्वाहिश की है, माँ ने इजाजत नहीं दी तो मैं इस बात पर कादिर हूं कि तुझे वहीं मैं अपना घर दिखा दूं। एक वो वक्त है, कम सीनी है, अभी इब्तिदाई उम्र है, गौस पाक मक्का जाना चाहते हैं, तवाफ करना चाहते हैं काबे का। फिर वो वक्त भी आया, अल्लाह ने आपको शान अता की, खुद फरमाते हैं काबा मेरे हुजरे का तवाफ करता है, सारे अक़्ताब जहां करते हैं काबे का तवाफ, और काबा करता है तवाफ दरे वाला तेरा, और काबा करता है तवाफ दरे वाला तेरा, तू है वो गौस के हर गौस है शैदा तेरा, और तू है वो गैस के हर गैस है प्यासा तेरा। ये आला हजरत की दो मनाकिब मनकबतें, इनकी पूरी शरह भी पहले बयान कर चुका हूं, एक साल में एक मनकबत, एक साल में दूसरी मनकबत, वो भी आप सुने। हुजूर गौसे पाक फरमाते हैं माँ ने मुझे सीने से लगाया, पेशानी को चूमा और कहा बेटा मुझसे एक वादा करो, रुखसत कर रही है मुझसे एक वादा करो, दिल लगा के पढ़ोगे, मेरी तरफ ध्यान नहीं रखोगे, दिल लगा के पढ़ोगे और सुनो, ऐसा कुछ ना करना कि कयामत के दिन मेरा सर शर्म से झुक जाए, ऐसा कोई काम ना करना, वादा करो कभी झूठ नहीं बोलोगे, कभी झूठ ऊंची झूठ, ये झूठ सारी बुराइयों की जड़, ये सारे गुनाह जितने झूठ, एक झूठ को बचाने के लिए 100 झूठ, सब झूठ बोल रहे हैं, क्या गवर्नमेंट, क्या वजीर, क्या सफीर, क्या अमीर, क्या आम, क्या शौहर, क्या बीवी, क्या भाई, क्या बहन, क्या बेटे, औलाद, सब इल्ला माशाल्लाह, झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ। जहां झूठ आ जाए फिर वहां बरकत रहती, वहां अमन रहता नहीं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया हुजूर मोमिन गुनाहगार हो सकता है, फरमाया हो सकता है, अगर मोमिन है गुनाह भी उससे हो सकता है। हुजूर मोमिन झूठा हो सकता है, फरमाया नहीं मोमिन झूठा, तो हम झूठ बोले तो गोया हम इस बात का खुद ऐलान कर रहे हैं कि हम मोमिन नहीं। सोचना चाहिए हमें, मैं तो ये जुमला कहा करता हूं ना, हम इतना झूठ बोलते हैं कि झूठ हमारे मुंह में आके परेशान होगा कि किसके मुंह में आ गया, इतना बोलते हैं। सारी दुनिया, मोमिन का काम नहीं झूठ बोलना, मोमिन का काम नहीं है। तो आप मोमिन हैं,
तो आज 11वीं शरीफ में इतना ही वादा कर लो कि झूठ नहीं बोलेंगे, झूठ तीन जगह झूठ बोलना जायज है। ये मसला भी आपको बता दूं ना, ताकि कहीं आप फंस जाएं तो आपको बता, तीन जगह झूठ बोलना सवाब है, बाकी जगह झूठ बोलना गुनाह है, तीन जगह बोलना बता दूं। आपको काफिर दुश्मन पकड़ ले और कहे मुसलमानों के राज बताओ, दुश्मन पकड़ ले बताओ मुसलमानों का असला कहाँ है, फौज कहाँ है, राज बताओ, तो वहां झूठ बोले वहां सच, वहां सच ना। रखा इधर है तो बोलो उधर रखा है, क्योंकि वो दुश्मन है, उनको सही बताना नहीं। कितना हो गया ए। दूसरा झूठ, दो मुसलमानों की सुलह करानी हो, दो भाइयों की, दो मुसलमानों की सुलह करानी हो, तो ऐसी कोई बात जाहिरी तौर पर जो हो झूठ, लेकिन उससे सुलह हो जाए और कोई नुकसान ना हो, तो वहां भी झूठ बोला जा सकता है, ताकि सुलह हो जाए। इससे पता चला सुलह में बड़ी बरकत है, सुलह में बड़ी। तीसरा वो भी बता दूं, रहने दें, दो काफी हैं। तीसरा भी बताऊं, जिसकी दो बीवियां हो, जिसकी वो पूछे एक बीवी उससे अलग, बता तुझे उससे ज्यादा मोहब्बत है या मुझसे, तो वहां भी अगर उससे नहीं भी हो तो कह तुझी से ज्यादा है, ताकि घर बना रहे लड़ाई। समझ आ गई। इसके अलावा झूठ बोलने की गुंजाइश ऊंची, तौरिया क्या होता है, दूसरी चीजें उनको समझना, लेकिन उनको झूठ नहीं कहते, और जो अल्लाह वाले हैं वो झूठ बोलते, झूठ बोलते। माँ ने कहा बेटा वादा करो झूठ नहीं बोलोगे, अम्मा जान वादा हो गया, कुछ हो जाएगा मैं झूठ। काफिला जा रहा है, चल पड़े काफिले के साथ, सफर करते हुए पैदल जाना है, मुख्तलिफ इलाकों से गुजरते हुए बगदाद पहुंचना है। रास्ते में अहमद बर्दवी अपने 59 डाकुओं के साथ, उसका काम ही यही था कजाक लूटना, आने जाने वालों को लूटो। वो उसने फौरन देखा काफिला आ रहा जनाब, उसने अपने बंदे लगाए लूटो सबको, वो चीखो पुकार मच गई, जिसके पास जो सामान है लूटा जा रहा है। एक शख्स डाकुओं में से हजरत गौस पाक के पास आया, नौजवान है, बड़ा खूबसूरत है, चेहरे पे नूर ही नूर है, नई नई दाढ़ी निकल रही है, कुछ आया तुम्हारे पास? गौस पाक ने फरमाया हाँ है। क्या है? 40 दीनार हैं सोने के सिक्के। उसने कहा हम लोगों को बेवकूफ बनाते हैं, ये मुझे बना रहा है, हाय कुछ है नहीं, सादा सा कुर्ता पहना हुआ, सादा सा लिबास, इसके पास 40 दीनार कहां से आए? वो हंसता हुआ चला गया। जब सारे काफले को लूट चुके, सरदार ने पूछा हाँ भाई सबको लूट लिया? भाजी सबको लूट लिया। वो एक कहने लगा जी एक नौजवान है, मैंने उससे इस तरह पूछा, वो कहता है 40 दीनार है, लगता तो नहीं है, लेकिन उसने ये कहा। डाकुओं ने कहा किसी की इतनी जरूरत, हमारे साथ मजाक करे, बुला के लाओ। वो डाकू आया, आपको लेके चला गया। डाकुओं के सरदार ने बड़े बड़े देखे थे, मगर गौसे आजम नहीं देखे थे। अल्लाह के वली का चेहरा देखा, इतना नूर, इतना प्यारा, क्या नाम है? फरमाया अब्दुल कादिर। कहां से आए हो? जीलान से। कहां जा रहे हो? बगदाद जा रहा हूं। क्यों जा रहे हो? दीन का इल्म हासिल करने के लिए। क्या है तुम्हारे पास? जी 40 दीनार है। उसने फिर सुना अब तो सबके सामने, मेरे सामने भी। कहां है? कहा जी मेरी अम्मी ने मेरे कुर्ते के अंदर टांके लगा के सी दिए हैं। अच्छा कुर्ता निकालो भाई। वो टांके खोले गए, 40 दीनार उसके सामने, सरदार के सामने पेश कर दिए। वो कभी दीनारों को देखता है, कभी गौसे पाक के चेहरे को देखता। कहने लगा है अब्दुल कादिर तुम अगर ना बताते तो हमें पता ना चलता, हमारा दिमाग में नहीं जाना था, तुम इनको छुपा सकते थे। फरमाया छुपाने के लिए झूठ बोलना पड़ता, मैं मां से वादा करके चला हूं झूठ नहीं बोलूंगा, कुछ हो जाए झूठ। बात निकली थी अल्लाह के वली के मुंह से, सीधी जाके उसके दिल पे लगी, असर हो गया।
देखो ना वाले साहब मेरे बड़ी प्यारी बात करते थे, फरमाते थे दो किस्म की नालियां होती हैं, एक हुक्के की नाली और एक बंदूक की नाली। गोली जो है बुलेट, वो बंदूक की नाली से गुजारोगे असर दिखाएगी, वही हुक्के की नाली से गुजार दें तो हैं असर करेगी। तो हमारे मुंह झूठ बोल के गलत हरकतें करके हुक्के की नालियां, अल्लाह वालों के मुंह ऐसे जैसे बंदूक की नालियां सैफ जबान होते हैं। आपके मुंह से निकला उसके दिल पे जाके लगा, ये अपनी माँ से वादे को नहीं भूला और मैं रब से वादे को भूला हुआ हूं है? उसने कहा है अब्दुल कादिर तू मां से वादा कर रहा है, मैं तो रब से वादा किया हुआ था, मैं भूल चुका, तेरी बात ने मुझ पे असर किया है, मैं तौबा करता हूं। मैं क्या करता हूं? ये डकैती के काम से तौबा करता हूं, तू मेरे लिए दुआ कर, अल्लाह मेरे पिछले गुनाह मुआफ करे, मैं आइंदा ये काम नहीं करूंगा। गौस पाक ने फरमाया पहले सामान वापस कर सारे काफिले का। ये अल्लाह वाले सिर्फ अपने लिए नहीं होते, ये सबके लिए होते। फरमाया काफिले का सामान वापस कर, सबको वापस किया गया। आपने दुआ के लिए हाथ उठाए, वो बाकी 59 कहने लगे जब ये तौबा कर रहा है तो हम क्यों करेंगे ये काम, हम भी तौबा करते। इस अकेले के लिए दुआ ना करना, हम सबके लिए करना। आपने दुआ करके मुंह पे हाथ फेरे, अल्लाह ने 59 को वली बना दिया। है असर या नहीं? निगाहे वली में ये तासीर देखी, निगाहे वली में ये तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी। अल्लाह बोलो फर्क है या नहीं? हमें और अल्लाह वालों में फर्क है या नहीं? अब बगदाद शरीफ पहुंचे, अपने उस्ताद हजरत अबू सईद अल मुबारक मखजूमी या मुखर्रमी दोनों तरह कहा जाता है, उनके पास आपने इल्म की तकमील की। इस दौरान आपने मुजाहदे किए, मुजाहदे, मुजाहदे का मतलब अपने आप से इतनी जंग के बिल्कुल अंदर बाहर एक हो जाए, यानी कि जबान पर और अंदर, और ये मुजाहदा किया जाता है नफ्स के साथ, जंग को कहते हैं। फरमाया 25 साल जंगलों में गुजारे। कितना अरसा? ऊंची कहें 25 घंटे गुजारने पड़ेंगे, आपको लग पता जाएगा। फरमाया घास फूस पत्ते घास वगैरह ये खा लेता था, भूख लगती थी, मगर मुजाहदा, अल्लाह का जिक्र हर वक्त के, अल्लाह राजी हो जाए। हालांकि मादर जाद वली अल्लाह है, मां के पेट से वली पैदा हुए, फिर भी इतनी मेहनत। फरमाते हैं फिर एक साल पहले साल मैंने खाना छोड़ा, फिर मैंने पीना छोड़ दिया, 3 साल मैंने कुछ खाया पिया नहीं। कितना अरसा? फिर कहिए। साइंस नहीं मानेगी, साइंस नहीं मानेगी। इनके नजदीक यही है कि जी इतने दिन खाने को ना मिले, बंदे को पीने को कुछ ना मिले तो उसका सारा सिस्टम फेल हो जाएगा। मैंने कई मर्तबा मिसाल दी है, बाबा धनक्का मानसेरा में अभी 5 साल हुए, 5 साल 6 साल हुए, बाबा रहमतुल्ला बाबा धनक्का, लोगों ने उसको देखा, उसने 25 साल कुछ नहीं खाया पिया। वजीरों ने, सदर साहब ने, वजीर देखा, वो 24-24 घंटे नहीं, 6-6 महीने लोगों ने पास रह के देखा, शायद छुप के कुछ खाता हो। बाबे का जिस्म सूख गया था लेकिन ताकत उसी तरह, बैठ जाते थे लोग लाइन लगा के गुजरते थे, बाबा बैठा हुआ है नीचे, जो आ रहा है बाबा जी ये मुश्किल है, अल्लाह करने वाला है, मैं कौन होता हूँ, अल्लाह करेगा अल्लाह करेगा, वो हल्का सा डंडा मार के लोग गुजरते। जिसके अंदर खराबी होती थी ना बाबा टिका के मारता था,
उसके अंदर का जो हाल होता ना, आवाज आती थी दड़ल एकदम, कैसे भाई हल्की हल्की मार पड़ रही है, उसको टिका के पड़ती थी, बाबा टिकाता था। ये मैं खुद बाबे को देखने गया था, मैंने कहा पता करूं, शोहरत सुनी है, बड़ा सफर करना पड़ा, लोगों से जाके पूछा कि इनके मुरीद हैं, कौन से सिलसिले के हैं, क्या बात है। पता चला कि जी बाबे को जो बरकत मिली है अपनी माँ की खिदमत की वजह से मिली है, उसने अपनी माँ की बहुत खिदमत की है, माँ की दुआएं लग गईं, बाबा बाबा बन गया, बाबा दनका वजीर आजम सदर जाके उसे खाते। 25 साल उसने कुछ नहीं खाया पिया, ये तो अभी की बात है, 5 साल पहले की। उनका पोता दूसरे वहाँ एक अफ्रीका में पढ़ रहा है, हज़रत मौलाना हसीनुद्दीन शाह साहब के पास पिंडी, उनके आगे औलाद में लोग पढ़ रहे हैं, अंदाजा करें। लोग कहते हैं जी कैसे हो सकता है, ये असल में रूहानियत को समझते नहीं। आपको नहीं मानना, मैं आपको मजबूर नहीं कर रहा। कोई अगर ये कहे कि जी मेरी तकरीरों के क्लिप्स चढ़ते हैं ना, ये चढ़ाते हैं, उस पर फौरन कमेंट्स आने लग जाते हैं, देखो इसका दिमाग ख़राब है, ये 14वीं सदी में इस तरह की बातें कर रहा है, मेरा दिमाग ख़राब नहीं है, तुम रूहानियत को जानते नहीं, अल्लाह की कुदरत को पहचानते नहीं। बेटा अगर समझ आ गई तो तुम भी मान लोगे, लेकिन मैं आपको ये नहीं कह रहा कि माने, आप नहीं मानना चाहते ना माने, मैं मानता हूँ तो मुझे मानने से आप क्यों रोक रहे हैं भाई? आपने नहीं मानना तो मैं आपको नहीं रोक रहा, तो मैं मान रहा हूं तो मुझे मानने से क्यों रोक रहे हैं? क्योंकि मैंने तो ये जलवे देखे हुए। गौस पाक फरमाते 3 साल मैंने कुछ नहीं खाया पिया, 3 साल के बाद खिजर अलैहिस्सलाम 2 रोगनी रोटियां, जिसको आप पराठा कहते हैं या शीरमाल कहते हैं, 2 रोगनी रोटियां और दूध का प्याला लेकर आए और मुझे कहा कि खाओ। तो गौस पाक फरमाते मैंने कह दिया मैंने अल्लाह के लिए खाना पीना छोड़ दिया है। तो खिजर अलैहिस्सलाम ने कहा मुझे अल्लाह ही ने भेजा है, अल्लाह ही ने भेजा है। तो गौस पाक ने फरमाया अगर रब ने भेजा तो वो कहेगा तो खाऊंगा। गैब से आवाज आती थी, ऐ अब्दुल कादिर तुझे मेरे हक की कसम खा, तुझे मेरे हक की कसम पी, कसमें दे दे के खिलाता है पिलाता है तुझे प्यारा अल्लाह तेरा चाहने वाला तेरा, तू है वो गौस के हर गौस है प्यार शैदा तेरा। सुने सैयदना गौसे आजम फरमाते हैं मादरजाद वली अल्लाह होने के बावजूद फरमाते हैं मैंने 40 साल ईशा के वुजू से फजर पढ़ी है। कितना अरसा मादरजाद वली, हम फर्ज नहीं पढ़ते, सुन्नतें बहुत से लोग नहीं पढ़ते, वाजिब कितने नहीं पढ़ते, वो रोजाना कितनी इबादत कर रहे हैं, ईशा के लिए वुजू किया, सारी रात इबादत में गुजारी, सुबह फजर हो गई। 40 साल फरमाते हैं 15 साल मैंने इस तरह गुजारे, ईशा की नमाज के बाद अपने हुजरे में जाता, खूंटी एक गाड़ी हुई थी दीवार में, कुछ भी समझ लें हुक लगाया हुआ, उसको पकड़ लेता और एक टांग उठा लेता, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरह फातिहा से कुरान पढ़ना शुरू करता और उठाई हुई टांग जमीन पर उस वक्त रखता था जब पूरा कुरान खत्म कर लेता था। 15 साल इस तरह गुजारे, 25 साल जंगलों में, 40 साल ईशा के वुजू से फजर और 15 साल, ये उस दरमियान की बातें। फिर आप रोजाना हफ्ते में 3 दिन वाज करते थे, हफ्ते में कोई व्हाट्सएप नहीं था, कोई पेनाफ्लेक्स नहीं था, कोई पोस्टर नहीं था, कोई अनाउंसमेंट नहीं थी। उस जमाने में 70,000 से कम मजमा नहीं होता था, 70,000 बल्कि लाख लाख मजमा आपकी तकरीर में होता था।
400 आदमी बैठ के सिर्फ आपका बयान लिखते थे, छोटे मोटे नहीं, तगड़े तगड़े आलिम। आप वाज नहीं करते थे, लोग कहते थे वाज करो, आप नहीं करते थे। फरमाते हैं जोर की नमाज पढ़ के हुजरे में जाग रहा था, हुजूर तशरीफ ले आए, जागते हुए बेदारी के आलम में हुजूर ने फरमाया या बुनैया लिमा ला ततकल्लम, ए मेरे बेटा तुम वाज क्यों नहीं करते। फरमाते मैंने आजिजी की, अर्ज की हुजूर ये लोग अरबी साफ जबान बोलने वाले, अना रजुलुन अजमीयुन कैफ अतकल्लमु अला फुसहाइल अरब, ये साफ जबान बोलने वाले अरब, इनके सामने मैं कैसे कलाम करूं, आजिजी की। हुजूर ने फरमाया मुंह खोलो, नबी पाक ने 7 मर्तबा अपना लुआबे दहन मुझे चटाया और फरमाया बेटा वास किया करो। हुजूर तशरीफ ले गए, हजरत गौस पाक फरमाते हैं नाना जान के जाने के बाद दादा जान हजरत अली तशरीफ ले आए, उन्होंने भी वही सवाल किया, मैंने वही जवाब दिया, उन्होंने भी फरमाया मुंह खोलो, मैंने मुंह खोला तो उन्होंने 6 मर्तबा लुआबे दहन डाला। हुजूर ने कितनी मर्तबा डाला था, हजरत अली ने कितनी दफा डाला, 6 दफा। तो मैंने अर्ज की हुजूर अभी आपसे पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए थे और उन्होंने 7 मर्तबा लुआबे दहन डाला, आप 1 मर्तबा और डाल दें ताकि अदद में बराबरी हो जाए। अदब में बराबर हो जाए, वो भी 7 हो जाए, आपका भी 7 हो जाए। तो हजरत अली ने फरमाया बेटा मुझे मालूम है हुजूर तशरीफ लाए थे, मैंने अदब की वजह से 1 अदद कम रखा है, हम अदद में भी नबी की बराबरी नहीं। ये इस किताब के सफा 65 पर यह वाकया मौजूद, आबे दहन, और ये अल्फाज उसी के हैं, यानी मैंने अपनी तरफ से नहीं, आदाब रसूल खुदा की पासदारी है इसलिए मैंने 1 नंबर कम रखा। खुद गौसे पाक फरमा रहे हैं और हजरत अली उनको बता रहे हैं हम अदद में भी रसूलुल्लाह की बराबरी नहीं करते। सहाबी ना करे और आज का 14वीं सदी का कोई शख्स उठ के कहे नहीं जी हमारे जैसे, तो बोलो फिर ये अदब वाले हैं, ये जालिम हैं या नहीं, गुस्ताख हैं या नहीं। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, हुजूर ने लुआब चटाया, फरमाया वाज किया करो, फिर हुजूर गौस पाक वाज करते थे, आपका वाज 3 तरह होता था। फरमाया पहले शरीयत बयान करूँगा, फिर फरमाया तरीक़त बयान करूँगा, फिर फरमाया अब हकीकत बयान करूंगा। जब आप हकीकत राज बयान करते लोगों पर एक वजदो हाल तारी हो जाता, हु हु करके बाहू हो जाते थे, आपकी महफिल वास से जनाजे उठते थे, लोगों से बर्दाश्त नहीं होती थी बातें, इतनी गहरी बातें। लोआब अपना चटाया अहमद मुख्तार ने उनको, तो फिर क्यों करना होता बोल बाला गौसे आजम का। रदी अल्लाह ताला अन, अंदाजा करें जो बातें आपको समझानी है ना, करामात तो बहुत है। और खुद थानवी जैसे शख्स ने लिखा कि गौस पाक की करामतें हदे तवातुर को पहुंची हुई है, हदे हदे नहीं समझेंगे, समझा दूं, मैं वही करामतें बयान कर रहा हूं। मुझसे पहले जमाने में मेरे वाले साहब वही करामतें, उनके वाले साहब मेरे दादा वही, मेरे परदादा वही, गौस पाक से लेकर अब तक हर जमाने के तमाम लोग वही कहते आ रहे हैं, इसको तवातुर कहते हैं। यानी कोई भी ऐसी बात नहीं जो बाद में दाखिल की गई है, वहां से अब तक मुसलसल बयान हो रही है पै दर पै। ये गौस पाक की कितनी करामात, वो आप सुनते रहते हैं कुछ पैगाम। पहली बात यह कि मादरजाद वली अल्लाह, मां के पेट से वली, उसके बावजूद पड़े हैं, उसके बावजूद
कितना पढ़े हैं, कितना पढ़े हैं वो देखें। नंबर एक, कोई नमाज कजा की है? इबादत, कितनी इबादत के 40 साल ईशा के वजू से फजर पढ़ रहे, 15 बरस रोजाना, रोजाना एक रात में पूरा कुरान खत्म हो रहे हैं। वली अल्लाह हैं, शान वाले हैं, उसके बावजूद इतना बयान, इतनी मेहनत, इतना सब कुछ। आज के जितने पीर बने हुए उनके लिए पैगाम है या नहीं? इनमें से तो अक्सर नमाज नहीं पढ़ते, कोई पढ़ते हैं तो बहुत कम पढ़ते हैं, और जो पढ़ते हैं वो उसका हाल उनका हर वक्त जो सिलसिले उनके, वैसे पाक तो मुसलसल मेहनत कर रहे हैं। पैगाम क्या है? अल्लाह का वली, अल्लाह की अता से जब इनाम मिलता है तो और ज्यादा इबादत गुजार बनता है, जितनी नेमत मिले और ज्यादा शुक्र गुजार बनता है, जबकि हमारा ये हाल नहीं। अल्लाह के हुक्म से आपने एक ऐलान किया है, किसके हुक्म से? कदमी हाजिही अला रकबती कुल्ले वली अल्लाह, मिंबर पर रौनक अफरोज, बगदाद शहर में मिंबर पर बैठे हुए आपने ये जुमला फरमाया, मेरा ये कदम तमाम औलिया की गर्दन पर है। गौस पाक ऐलान कर रहे हैं, हालांकि गौस पाक की अभी पैदाइश नहीं हुई थी, उस जमाने के चंद वली बड़े जमा हुए और जमा होकर कहा, अन करीब बगदाद में एक शख्स जाहिर होगा जो अल्लाह के हुक्म से ये ऐलान करेगा कि मेरा कदम तमाम औलिया की गर्दन पर है। तो उस वक्त के वली उसका ये ऐलान सुनकर अपनी गर्दनें झुकाएंगे। उन वलियों ने कहा, हम अभी से झुकाते हैं और उसकी बुजुर्गी का एतराफ करते हैं। आला हजरत झूम उठे, फरमाया, जो वली कबल हुए बाद हुए या होंगे सब अदब रखते हैं दिल में मेरे आका तेरा, तू है वो गौस के हर गौस है शैदा तेरा। गौस पाक ने ऐलान फरमाया, अब अल्लाह की तरफ से इस ऐलान का असर, गौस पाक बगदाद में बैठे ऐलान कर रहे हैं, जहां जहां भी कोई वली था सब ने ये ऐलान सुना, सब ने ये ऐलान। हजरत सैयदना ख्वाजा गरीब नवाज अजमेरी रदी अल्लाह ताला हिंदुस्तान में चिल्ला गा में ये ऐलान सुन के फौरन अपनी गर्दन झुकाई और कहा कि आपका कदम मेरे सर आंखों पर, और इतनी झुकाई के पेशानी जमीन के करीब हो गई। और गौस पाक ने बगदाद में ऐलान कर दिया, गयासुद्दीन का बेटा बाजी ले गया है। ख्वाजा साहब के वाले साहब का नाम गयासुद्दीन, फरमाया उनका बेटा बाजी ले गया। सब ने सुना और गर्दने झुकाई, सब ने सुना और गर्दने। मैं बहुत एहतियात के साथ आगे ये मुंह पे बात सुना रहा हूं। कुल्ले वली अल्लाह, मेरा ये कदम तमाम औलिया की गर्दन पर, हर वली अल्लाह की गर्दन पर। मैं सोच में पड़ गया, कुछ लोगों से पूछा भी कि वली अल्लाह से मुराद, कुल्ले वली अल्लाह फरमाया हर वली, तो सहाबा भी वली हैं, अंबिया भी वली हैं, कुल्ले वली अल्लाह, अब इसका मतलब क्या होगा? तो अक्सर जवाब ये मिला कि सहाबा के बाद वालों को वली कहा जाता है, जो सहाबा का दर्जा वो बहुत ऊंचा है उसके बाद वालों को, लेकिन दिल नहीं मानता था। कुल्ले वली अल्लाह गौस पाक ने फरमाया और अल्लाह के हुक्म से फरमाया, इसका कोई तो मतलब होगा।
تو مجھے خواب میں ایک حدیث سنائی گئی، خواب میں دکھائی نہیں سنائی گئی۔ کون سی سنائی گئی؟ چلو وہ حدیث بھی بتا دیتا ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے شہزادوں کو اپنے کندھوں پہ اٹھا لیتے تھے، حسنین کریمین کو، تو نبی پاک کے کندھوں پر ان کے قدم آتے تھے، حضور ان کو اٹھا لیتے تھے۔ تو یہ جواب کیا ملا؟ یہ جواب یہ ہوا کہ بڑوں نے شفقت سے اٹھایا ہوا ہے، چھوٹوں نے تعظیم سے اٹھایا ہوا۔ لیکن یہ میری بات محبت کی، جس کو سمجھ آئے، میں کسی کو یہ نہیں کہوں گا کہ لازمی مانے، لیکن میری تسلی ہو گئی۔ اور پھر مجھے محدث اعظم پاکستان حضرت مولانا سردار احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے سننے کو ملا کہ وہ بھی یہی کہتے تھے، اور زیادہ تسلی ہو گئی میری۔ تو بڑا کوئی اٹھا لے تو یہ شفقت ہے، چھوٹا اٹھائے تو تعظیم، کہ بڑوں نے پیار سے اٹھایا ہوا ہے، چھوٹوں نے تعظیم سے اٹھایا ہوا، کیونکہ اللہ کے حکم سے اعلان ہوا تھا۔ حضرت سیدنا غوث اعظم بغداد میں بیٹھ کے تقریر فرماتے تھے اور مصر والے مصر میں بیٹھ کے سنتے تھے، مائک نہیں تھا، اسپیکر نہیں تھا، ایمپلیفائر نہیں تھا، واکی ٹاکی کوئی اور سسٹم نہیں تھا۔ روحانیت کا یہ عالم کہ آپ اپنے ممبر پر ہیں اور پوری دنیا سن رہی ہے، لاکھ کا مجمع آواز فرما رہے ہیں تو ہر ایک کو یوں آواز جا رہی ہے جیسے اس کے کان میں بول رہے ہیں۔ یہ شان کس نے دی؟ اللہ فرماتا ہے نا، ان کی زبان میں بن جاتا ہوں۔ پھر یہ قوت اللہ کی عطا سے آتی ہے۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، حضرت شیخ حماد دباس بھی کہتے ہیں، یہ بغداد شریف میں ایک بزرگ تھے، بڑی شان والے، اور ان کے پاس حضرت غوث پاک جس وقت کم عمر تھے، یہ اس وقت بڑی عمر میں، تقریباً 90 برس کی عمر میں تھے، بڑی عمر والے۔ تو یہ بزرگ بڑے مشہور تھے، انہوں نے اس وقت جو بات بتائی وہ میں آپ کو سنانے لگاؤں۔ انہوں نے کہا تھا کہ یہ عبد القادر ابھی نوجوان ہے، ابھی نوجوان ہے، مگر میں نے ان کے سر پر 2 جھنڈے لگے دیکھے ہیں، ان کے سر پر، اور وہ جھنڈے ولایت کے ہیں، ان جھنڈوں کی فرما روائی، یعنی ان جھنڈوں کی حکومت کہاں تک؟ ملک ال، وہ جو ہے آپ کے ملکوت اعلی، جو سب سے اونچا مقام، یعنی عرش سے لے کر زمین کی تہ تک ان کی حکومت ہے۔ کس نے دی ہے؟ اللہ تعالی نے دی ہے۔ وہ کہتے ہیں میں نے اپنے کانوں سے، ملائے اعلی فرشتوں سے سنا ہے کہ انہیں ان القابات سے نوازا جاتا ہے جن سے اللہ تعالی صدیقین کو نوازتا ہے۔ یہ بڑا مشہور واقعہ ابن سقا، پڑھنے والے جانتے ہیں کہ وہ کس درجے کا شخص تھا، فتاوی حدیثیہ بڑا مشہور ہے۔ غوث پاک مدرسے میں پڑھتے تھے، یہ جو پڑھنے والے طلباء ہوتے ہیں اللہ والوں کا ذکر سنیں تو شوق ہوتا ہے کہ ان کو جا کے ملیں اللہ والے۔ تو ایک بزرگ کا ذکر تھا کہ وہ اچانک ظاہر ہوتے ہیں اور اچانک غائب ہو جاتے ہیں، ابھی آئے بیٹھے ہیں، تھوڑی دیر بیٹھیں گے، معلوم ہوا بیٹھے بیٹھے غائب ہو گئے، پھر آ جاتے ہیں، پھر غائب ہو جاتے ہیں۔ اور وہ بہت ہی یعنی کامل ولی ہیں، شہرت ہوئی۔ تو ایک طالب علم ساتھ تھا، ابن سقا مشہور ہے، اس نے کہا میں جاؤں گا دیکھنے اور ان سے ایسا سوال کروں گا وہ جواب نہیں دے سکیں گے۔ اس کو اپنے علم پر گھمنڈ تھا،
ऐसा चक्कर दूंगा बोल नहीं सकेंगे, ऐसा सवाल। दूसरे ने कहा मैं एक सवाल करूंगा और देखूंगा क्या जवाब देते हैं। अल्लाह वालों को आजमाना नहीं चाहिए, हमारी कोई हैसियत नहीं। अगर वो अल्लाह वाला है और हमने अगर कोई ऐसी नीयत से उसको आजमाया या कुछ किया तो हमारे लिए खराबी ही खराबी है। गौसे पाक ने जब दोनों की बात सुनी फरमाया मैं तो अल्लाह वाले हैं सिर्फ जियारत करूंगा, वो अल्लाह वाले मैं सिर्फ जियारत करूंगा सलाम करूंगा। तीनों चले गए, जब वहां पहुंचे तो वो बुजुर्ग अचानक जाहिर हो गए, अचानक जाहिर हो गए और बड़े जलाल में। और वो इब्ने सिखा को कहा तू इसलिए आया है कि मेरा इम्तिहान ले, तू ऐसा सवाल करेगा कि मैं जवाब ना दे सकूं। और दूसरे से फरमाया तू ये जानना चाहता है कि मैं कैसा जवाब देता हूं। अभी वो बोले नहीं, इन्होंने पहले ही, हजरत साहब ने फरमाया उसको पहले को तू जानना चाहता है ना, जानना चाहता है ना मेरे बारे में, ऐसा सवाल करूंगा जवाब नहीं दे सकेंगे। सुन तेरा सवाल ये है और जवाब ये है, सवाल भी बता दिया उसका जवाब भी, और फरमाया तू ईमान वाला नहीं रहेगा, तूने अल्लाह वाले के खिलाफ सोचा है, तेरा ईमान सलामत। और दूसरे से फरमाया तू जानना चाहता है जवाब, तेरे पास जितने जवाब है ना तू उनसे परखना चाहता है कि मुझे ये जवाब आता है, वो क्या जवाब। उसको भी सवाल भी बताया जवाब भी दिया और साथ में डांटा कि अल्लाह वालों के साथ इस तरह नहीं करना चाहिए। गौस पाक से फरमाया बेटा मेरे करीब आओ, सीने से लगाया पेशानी को चूमा और कहा अल्लाह तुझे वो शान देगा कि जमीन पर भी और अर्श पर भी अब्दुल कादिर हो रही हो, तेरे चर्चे होंगे हर तरफ। तो अदब करने वालों को दर्जे मिलते हैं, अदब करने वालों को ऊंची। लौंडे थे लौंडे लिबरल, समझ गए। उन्होंने अपने एक साथी को तैयार किया, चल भैया गौसे आजम के बारे में बड़ी शोहरत है तो हम तुझे लिटाएंगे, वो जो क्या कहते हैं उसको ताबूत बनाया होता है ना जो जनाजा उठाते हो, उसमें तुझे मैयत में लिटाएंगे, तेरे ऊपर कपड़ा डाल देंगे, गौस पाक से कहेंगे जाके जनाजा पढ़ाओ। तो वो जब पढ़ाने लगेंगे पहली तकबीर हो जाएगी, दूसरी पे तो उठ के बैठ जाना, दूसरी पे उठ के बैठ जाना। तो हम लोगों को दिखाएंगे देखो ये कहते हैं वली हैं, इनको ये नहीं पता कि जनाजा मुर्दे का होता है, ये तो जिंदा है, इतना तो पता नहीं है, मजाक उड़ाएंगे। वो अपने गलत प्रोग्राम के साथ आ गए, आकर गौस पाक से कहा जी जनाजा है। फरमाया किसी को कह दो पढ़ा दे, किसी को कह दो। वो प्रोग्राम बना के आए थे, नहीं जी हजरत आप ही से पढ़वाना है इसीलिए तो यहां लाए, वरना कहीं और पढ़वा लेते, आपसे पढ़वाना है। फरमाया मुझसे पढ़वाना है, हाँ जी अच्छा चलो फिर वुजू करो सफे बनाओ। सफे बन गई, आ गए। जब सफ़ें बन गई इजाज़त ली जाती है ना जनाजा पढ़ा दूं, हज़रत गौस पाक ने उन लड़कों से कहा मैं अब्दुल कादिर इसका जनाजा पढ़ा दूं, इतने रोब से पूछा कि वो थोड़ा सा घबरा गए, लेकिन वो तो प्लानिंग करके आए हुए थे, कहेंगे जी पढ़ाइए, पर मैं पढ़ा दूं, वो फिर थोड़ा सा घबराए, फिर कहेंगे जी पढ़ा दीजिए, आपने तीसरी बार पूछा पढ़ा दूं, पर मैं करो नीयत, आपने अल्लाह अकबर कह के नमाज पढ़ाई, एक तकबीर दो तकबीर तीन तकबीर चार सलाम, फिर गया लड़का उठा, वो तो तय था कि दूसरी तकबीर के बाद उठ जाना है। आप जनाजा पढ़ा के थोड़ा सा हटे, वो कपड़ा उठा के देख रहे हैं, फरमाया मैंने पहले पूछा था मैं अब्दुल कादिर पढ़ा दूं, तो मैं कहा था ना किसी और से पढ़वा लो, तुम जो प्रोग्राम बना के आए थे तो मैंने मुर्दे का पढ़ाया है जिंदा का नहीं पढ़ाया है, जब मैंने तुमसे पूछा था ना पढ़ा दूं ये खत्म हो चुका था। वो रोए पीटे, फरमाया अब रोते पीटते रहो कुछ हासिल कुछ हासिल। ये तो अल्लाह वालों का मजाक उड़ाने वाला बचता बचता। आप किसी पर निगाह फरमा देते थे ना, आपकी अगर जलाली निगाह पड़ गई तो हो सिर्फ निगाह फरमा दें तो
क्या बात। अच्छा, आप बयान कर रहे हैं एक बुजुर्ग शेख अली हयती, वो आपके कलाम में ना नींद का असर है, ऊंग रहे हैं, नींद आई भी है उनको। गौस पाक मिंबर से उतरे, उनके सामने जाकर खड़े हो गए, जाकर खड़े हो गए। जब उनकी वो नींद खत्म हो गई, ऊंग खत्म हो गई, गौस पाक ने कहा जो देखा है लोगों को भी बता दे, जो देखा है लोगों को भी बता दे। क्या मतलब? वो जो ख्वाब में देख रहा था गौस पाक जागते हुए देख रहे थे, फरमा बता दे। उन्होंने, शेख अली हयती ने कहा मुझे रसूलुल्लाह की जियारत हो रही थी, इसीलिए गौस पाक अदब से जाके खड़े हो गए। और गौस पाक ने फरमाया अब्दुल कादिर का दामन ना छोड़ना, गौस पाक का दामन। सोचो, गौर करो, इतनी शान अता फरमाई अल्लाह ने। और कितने इबादत गुजार आलिम कितने बड़े थे, इब्ने जौजी उस जमाने का बड़ा मशहूर आलिम, वो अपने बराबर किसी को नहीं समझता था। गौस पाक के बारे में कहता था बड़े नेक हैं, अल्लाह वाले हैं, मगर समझता था कि इल्म में मेरा दर्जा ज्यादा है, मैं उनसे बड़ा आलिम हूं। नेक मानता था, सब कुछ मानता था, मगर अपने आप को ज्यादा आलिम समझता था। किसी ने कहा जरा चल तो सही, एक मर्तबा उनकी महफिल में आओ तो सही। उसने कहा जी वही बातें हैं ना, मकसद उसका यह कि कोई जाऊंगा कोई नई बात तो वो करेंगे नहीं, जो उन्होंने करनी है मुझे सारी पहले से मालूम है। लोगों ने एक बार, दो बार, तीन बार, अच्छा तैयार हो गया, चलो चलते। अब जब चला तो उसने कहा मैं वहां जाऊं तो जरा इन लोगों को भी तो दिखाना है ना। तो उसने अपने जहन में एक आयत कुरान की कि मैं इस आयत की उनसे कहूंगा तफसीर बयान करें। उस वक्त इब्ने जौजी का यह कहना था मुझे उस आयत की 12 तफसीरें आती थी, कितनी, और उसका ख्याल था कि ये 12 उसके सिवा किसी और को, बाकी लोग वही सादी सी तफसीर करते हैं सीधी सीधी, मुझे इसकी ये 12 तफसीरें आती हैं जो मेरे सिवा कोई और जानता नहीं। उसने सोचा मैं जाऊंगा तो उनसे कहूंगा जरा इस आयत की तफसीर कीजिए, तो फिर देखते हैं वो क्या करते हैं। जब वो आया, हुजूर गौस पाक की महफिल सजी हुई थी, वो आकर बैठ गया, गौस पाक ने वही आयत पढ़ दी जो वो सोच के आया था ना कि मैं इस आयत की तफसीर, वही आयत पढ़ दी। और तरतीब से वो 12 तफसीरें जो वो कहता था मेरे सिवा कोई नहीं जानता, वो 12 की 12 सुना दी। और साथ ही फरमाया ये 12 तो शायद किसी और को भी आती होंगी, अब मैं इसकी और तफसीरें बयान करता हूं। तो गौस पाक ने उस आयत की 40 तफसीरें बयान की। इब्ने जौजी कहता वो मुझे नहीं आती थी। उसने भी मान लिया ये अल्लाह वाले भी बड़े हैं, आलिम भी, इल्म, इल्म मीरास है नबियों की, मोती हैं, ऐसे मोती जिनका कोई मोल। आज हमारी ये उम्मत, हमारी ये कौम इल्म से दूर हो गई, खेल कूद में लगा दिया गया। जब तक मुसलमान इल्म से वाबस्ता थे बड़े बड़े कारनामे अंजाम देते थे, आज इल्म से दूर हो गए। नतीजा देख लें, वो आपको अंधेरे में रखना चाहते हैं और आप अंधेरे में रह रहे हैं। इल्म सरफराजियां देता है, सरबुलंदी देता है, रोशनी देता है, इल्म सीनों को समंदर कर देता है। इल्म पढ़ो, इल्म हासिल करो। और इल्म, हकीकी इल्म कौन सा है, जिससे रब की पहचान हो, नबी की गुलामी की हमें सआदत हासिल हो और कायनात के असरार खुले। ये सारे खिदमत करेंगे जब आप इधर खिदमत करोगे। और जो फिर खिदमत करता है भले 4 साल करे, फिर खादिम हुसैन बन जाता है। खिदमत करते हैं तो फिर मखदूमियत का दर्जा मिलता है। दीन की, वतन की, मिल्लत की खिदमत करो, फिर कैसी इज्जत मिलती है।
देखा ना, आज सारे के सारे उनके इल्म का एतराफ कर रहे हैं, उनकी कदरदानी। किसी को एतराज़ भी है, नहीं जी इकबाल को जितना वो जानता था कोई नहीं जानता, जी आला हजरत को नहीं जी, को हदीसें याद, कुरान याद, सीगे याद, जमाने याद, तो क्या है? ए मुसलमान, तेरी इज्जत इल्म से थी, तूने इल्म से अपने आप को दूर कर लिया। इल्म हासिल करो, इल्म हासिल करो, इल्म हासिल करो। सैयदना गौसे आज़म की इज्जत कि वो अपने वक्त के कितने बड़े आलिम, कितनी शान है उनकी। आज बड़े बड़े उलमा उनका कलाम समझने से आजिज, उनकी असल बातों तक पहुंचने, सिर्रुल असरार जो उनकी किताब बताई जाती है, इंग्लिश में किसी ने उसका तर्जमा किया सीक्रेट्स ऑफ द सीक्रेट्स, सिर्रुल असरार अरबी नाम है, ज़रा पढ़ो तो सही और मुझे समझाओ, ज़रा देखूंगा कितनी समझ आई है। वो इल्म का हवाले से, और फिर इबादत कितनी, और फिर अल्लाह का खौफ कितना, और फिर लोगों की खिदमत कितनी। हर वक्त आपका लंगर चलता था। एक औरत ने अपना बच्चा दाखिल कराया, कुछ अरसे के बाद माँ थी देखने आई, बच्चे को देखा तो बच्चा दाल खा रहा था जो लंगर में पकी, वहां से उठ के गौस पाक के पास आई तो आप मुर्गा खा रहे थे, या खा रहे थे? अच्छा, हड्डियां जो निकल रही थी तोड़ नहीं रहे थे, उनको रखते जा रहे थे। वो देख के माँ सोचने लगी, मेरा बेटा दाल खा रहा है और खुद ये मुर्गा खा रहे हैं। माँ थी ना, ख्याल आया, रुक ना सकी। उसने कहा, जी बेटे को, हमारे बच्चों को दाल खिलाते हो और खुद मुर्गा खा रहे हो। बॉस पाक ने खाना खा के उस पे मुर्गे पे हड्डियों पे हाथ रख के फरमाया, कुम बे इज़्निल्ला, उठ अल्लाह के हुक्म से। वो फड़फड़ाता हुआ मुर्गा जिंदा हो गया। फरमाया, जब तेरा बेटा इस दर्जे को पहुंचेगा ना, तब मुर्गा खिलाएंगे, अभी उसको दाल खाने दे, अभी उसकी तालीम का वक्त है, जब वो उस दर्जे में आएगा तो फिर उसको खिलाएंगे। मैं इस तरह की करामात नहीं, मुर्दे जिंदा किए आपने नहीं, आपका लकब है मुहयुद्दीन, मुहयुद्दीन, दीन को जिंदा करने वाले, दीन को। आप शायद इस बात को अभी नहीं समझेंगे, पढ़ें कि उस वक्त क्या हाल हो गया था दुनिया का। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, 30 साल तक खिलाफत अला मिनहाजिन नबूवत, नबूवत के रास्ते पर, नबूवत के तरीके पर जो खिलाफत है उसकी मुद्दत 30 बरस। फिर फरमाया, मलूकियत बादशाहत हो जाएगी। बनू उमैया आ गए, उसके हुक्मरानों ने लोगों का कुरान से रिश्ता तोड़ दिया था, कुरान से रिश्ता, मनमानी करने लग गए, मलूकियत बादशाहत। फिर अहले बैत अथार ने कितनी कुर्बानियां दी। ये जो आगे बढ़ गया था सिलसिला, ये सारे जितने थे इनके एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, जितने आते गए, इन्होंने तवाइफुल मलूकी, शायद आपको इसके माना ना मालूम, हर तरफ बुरा हाल कर दिया था। वही महंगाई, वही करप्शन, वही लूटमार, गरीबों का हक मारना, किसी को नवाज रहे हैं, अदालत नहीं है, अदल नहीं है, इंसाफ नहीं है, बेदीनी, लोगों में गलत बातें फैल फैल के हाल बिगड़ा हुआ था। सैयदना गौसे पाक ने मेहनत करके दीन को जिंदा किया, दीन को। ये उनकी मेहरबानियां हैं, हम लोग तो जानते नहीं, हमने सिर्फ 11वीं शरीफ कर ली तो बस। पढ़ो भी तो सही कि गौस पाक ने मेहनत कितनी की है, कि जहां कोई खराबी थी आपने उसको दुरुस्त करने के लिए मेहनत की। वाज भी फरमा रहे हैं, रोजाना क्लासें भी ले रहे हैं, पढ़ा भी रहे हैं। कितना अरसा, तकरीबन आपने 28 साल या 30 साल पढ़ाया है, पढ़ाने के बाद नहीं शायद 33 बरस पढ़ाया है। कितना पढ़ाया, कितने तलबा तैयार किए, दीन के आलिम तैयार किए। फिर करामात आपकी, गैरों से मुकाबला, ईसाइयों ने, यहूदियों ने, जो दूसरों ने, बुत परस्तों ने मुसलमानों को बिगाड़ने में कसर नहीं छोड़ी थी, उस दौर में आपने मेहनत की और दीन को जिंदा किया। लकब है मुहयुद्दीन, दीन को जिंदा करने वाले। सैयदना गौसे आज़म रदी अल्लाह ताला, अल्लाह ताला ने आपको बड़ी शान से नवाजा था, बड़ा मकाम है। और
یہ حضرت سیدنا امام ربانی، امام مجدد الف ثانی، شیخ احمد فاروقی سرہندی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے، حضور کا فیض ملا صدیق اکبر، فاروق اعظم، عثمان غنی، مولا علی، مولا علی سے امام حسن، ان سے امام حسین، ان سے امام زین العابدین، ان سے امام محمد باقر، ان سے امام جعفر صادق، ان سے امام موسیٰ کاظم، ان سے امام علی رضا، امام جواد بھی کہتے ہیں، ان سے امام تقی، ان سے امام نقی، اور پھر گیارہویں امام، امام حسن عسکری کو پہنچا. امام حسن عسکری کی کوئی نرینہ اولاد نہیں تھی، ان سے یہ فیض منتقل ہوا ہے سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. مشرق و مغرب، جنوب و شمال میں کوئی ولی نہیں ہو سکتا جب تک غوث پاک کی مہر نہ لگے. جب تک آپ کا فیض نہ ہو کوئی ولی ہو سکتا؟ ہو سکتا؟ واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آلہ تیرا. سر بھلا کیا کوئی جانے کے ہے کیسا تیرا، اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوار، اور کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجا تیرا. شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا، اور تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع، جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا. میں نے یہ شعر آخر میں اس نعت سے لیا ہے، لیکن چونکہ ردیف اور قافیہ وہی تھا، سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ بڑی شان والے ہیں. بڑی کتنی شان ہے ہمیں اندازہ نہیں. اپنی طرف سے اعلی حضرت کیا کہتے ہیں؟ یہ شعر میں اپنی نیت سے پڑھ رہا ہوں، آپ اپنی نیت سے پڑھ لینا. بد سہی چور سہی، مجرم و ناکارا سہی، اے وہ کیسا ہی سہی ہے تو کریمہ تیرا. مجھ کو رسوا بھی اگر کوئی کہے گا تو یوں ہی، کہ وہی نا وہ رضا بندہ رسوا تیرا. میری قسمت کی قسم کھائے سگانے بغداد، ہند میں بھی ہوں تو دیتا رہوں پہرا تیرا. اور تجھ سے در در سے سگ اور سگ سے ہے مجھ کو نسبت، میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا. اور اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے، عشر تک میرے گلے میں رہے پٹاتے. کتے پھرتے ہیں نا گلیوں میں، پتھر اٹھا کے مار دو، ششکار دو، کوئی بات نہیں، لیکن جس کے گلے میں پٹا ہوتا ہے نا، اس کو آپ ذرا دیکھ تو لیتے ہو مگر مارتے. وہ پٹا بتا رہا ہے یہ کسی کا ہے، یہ کوئی اس کا. تو جو پٹے والے ہوتے ہیں بچ جاتے ہیں نا،
इस निशानी के जो सग हैं नहीं मारे जाते, अश्र तक मेरे गले में रहे पट्टा तेरा। वाह क्या मर्तबा ऐ गौस, वो सैयदना गौस पाक। बड़ी मशहूर करामतें। एक करामत पर एतराज़ किया जाता है, मैंने एक साल पूरी तकरीर उस पर की थी, ख़त्म करने लगा हूँ, फिर हमने ख़त्म शरीफ भी पढ़ना है, मुझे पता है सुबह जुम्मा भी है, आप लोगों ने जाना भी है। सुने, 12 बरस की डूबी हुई बारात, ऊंची कहिए, कहते हैं जी अकल नहीं मानती, तो जो अकल में ना आए उसी को तो करामत कहते हैं। और करामत कहते हैं किसको? खारिक़े आदत को। अगर समझ में आ जाए तो फिर क्या हुआ जी? देखे ना जी, डूबते को तरा देना और बात है, 12 बरस की डूबी हुई बारात को फिर जिंदा करना समझ नहीं आता। मैंने कहा जी ईमान होगा तो समझ आएगी, वरना कोई नहीं मानता, मैं लड़ूंगा नहीं, ना माने मैं उस पर कोई फतवा भी नहीं लगाऊंगा, लेकिन ये कहे कि ऐसा हो नहीं सकता तो फिर मैं जवाब जरूर दूंगा, और जवाब भी कुरान से दूंगा। पहले भी दे चुका, सिर्फ झलकी दिखा रहा हूं। हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने जब बुख्ते नसर ने बैतुल मकदस को ताराज कर दिया, वाकया जिस तरह बयान किया जाता है, हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने कहा या अल्लाह ये सारा शहर मुर्दा हो गया, इसको दोबारा कैसे जिंदा करेगा, मैं देखना चाहता हूं। रब्बे अरिनी, मुझे दिखा, कैफा तुहयिल मौता, तू मुर्दों को कैसे जिंदा करेगा। हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम के पास फलों का जूस था, आजकल माल्टे मौसमियां हैं ना आपके पास, ऑरेंज जूस ताजा, और एक सवारी के लिए जानवर जिसको गदा कहते हैं, हेमार अरबी में कहते हैं हेमार, एक गदा था सवारी के लिए और फल थे। अल्लाह ताला ने फअमातहुल्लाहु मियताम मिन सुम्मा बास, अल्लाह ने उन पर नींद को मौत को तारी कर दिया, 100 साल तक वो सोते रहे। कितना अरसा? ये भी साइंस नहीं मानेगी, साइंस है 100 साल कौन सो सकता है? कुरान है, इनकार करोगे ईमान से जाओगे? कुरान में अल्लाह ने बयान फरमाया मैं आता आम 100 साल सोते रहे। सुम्मा बासा, उसके बाद अल्लाह ने उनको उठाया जगाया। फंजुर इला तामिका व शराबिका लम यतसन्ना, आप लोग मुझे ये बताओ खाने पीने वाली चीज जल्दी खराब होती है या नहीं? पूछ रहा हूं। जानवर गधा जो था वो 2-4 दिन महीना 10 दिन गुजार सकता था ना ऊंची। अल्लाह फरमाता है फंजुर इला तामिका व शराबिका, तुम अपना खाना पीने का जो सामान है उसको देखो, लम यतसन्ना, उसमें बू भी नहीं आई है, उसी तरह ताजे हैं, उसी तरह। जो चीज जल्दी खराब हो सकती है देखो वो उसी तरह, और वो जो जानवर कुछ दिन रह सकता था उसकी हड्डियां रह गई हैं बिल्कुल, सब कुछ गल गल आ गया। अल्लाह ने पहले फरमाया बताओ कितना सोए हो, काला कम लबिस्ता, कितना रहे हो? उन्होंने कहा 1 दिन या आधा दिन, 1 दिन या आधा दिन। अल्लाह ने फरमाया 100 साल सोए हो, कितना अरसा? अब नबी कह रहे हैं 1 दिन या आधा दिन, अल्लाह फरमा रहा है, बात दोनों की गलत नहीं है, ना नबी झूठ बोलता है और अल्लाह के लिए तो सोचा भी नहीं जा सकता। अब बात कैसे? अल्लाह फरमाता है तुमने कहा 1 दिन या आधा दिन, तो देख लो ये फल गवाही दे रहे हैं, ये खाना पीना गवाही, हम कह रहे हैं 100 साल, तो देख लो वो जानवर की हालत देख लो है, उस पर वो 4 दिन रह सकता था लेकिन वो गलगला गया, और ये जल्दी खराब होने वाले ये उसी तरह। क्या मतलब? कि अल्लाह ताला ने
حضرت عزیر پر وہ عرصہ 100 سال کا بنا دیا، وہ عرصہ اس جانور پر وہ عرصہ 100 سال کا اور ان پھلوں پر وہ عرصہ آدھے دن کا۔ اللہ جس کے لیے چاہے ٹائم کم کر دے، جس کے لیے چاہے زیادہ کر دے۔ واقعہ قرآن میں موجود۔ اب کون انکار کرے؟ برات روانہ کی ماں نے اپنے بیٹے کو بٹھا کر، حضرت سید کبیر الدین نام ہے جن کی برات ہے، ایک تو گجرات میں، یہ نہیں بغداد میں ان کا مزار، لوگ ان کو سمجھتے ہیں، بہرحال ہو سکتا ہے ان کی بھی برات کسی نے ترائی ہو، نام وہی ہے تو لوگ ان کو وہ کہہ دیتے ہیں جو گجرات میں مزار ہے۔ حضرت سید کبیر الدین کی برات ماں نے روانہ کی، ماں کو خبر ملی کہ ڈوب گئی، ماں انتظار کر رہی تھی، گئے ہیں، لائیں گے، آئیں گے، وہاں پر وقت پہ وقت گزر رہا ہے، 12 برس گزر گئے، ماں نے آ کے دہائی دے دی، ماں نے دہائی دے دی غوث پاک سے، میں نے برات رخصت کی ہے، مجھے بیٹا بھی چاہیے، بہو بھی چاہیے، سارے چاہیے، کہاں ہے؟ حضرت غوث پاک نے برات کو جو 12 برس کی ڈوبی ہوئی تھی نکالا اور کہا لے ماں تو چلی جا۔ واقعہ اتنا ہے، مگر آپ کو جو سنانی ہے بات وہ یہ کہ لوگ کہتے ہیں 12 برس کی ڈوبی ہوئی کیسے، گل سڑ گئے ہوں گے، جسم بھی نہیں بچے ہوں گے، وہ سارے نکلے، ان کے کپڑے بھی نہیں بھیگے ہوئے تھے، سارے تر و تازہ نکل آئے کیسے؟ تو میں نے کہا سنو، زمانے کے لیے 12 سال کر دیے تھے، اللہ کو پتا تھا ماں آئے گی میرے بندے کے پاس، میرے پیارے کے پاس دہائی دے گی، اللہ نے وہ کشتی ایک کنارے پہ رکھ دی تھی، جب حضور نے غوث پاک نے کہا اللہ نے نکال کے دے دی، وہ کشتی والوں کے لیے چند لمحے ہوں گے، زمانے والوں کے لیے 12 سال۔ قرآن سے واقعہ ثابت کہ اللہ جس کے لیے چاہے ٹائم زیادہ کر دے، جس کے لیے چاہے، پورا واقعہ موجود ہے نا، اصحاب کہف کا 309 سال، وہ بھی موجود ہے۔ تو ذہن میں رہے، وہ جو انکار کرتے ہیں وہ اللہ کے ولیوں کی شان کو پوری طرح سمجھتے، لیکن کوئی نہیں مانے تو میں بات نہیں کر رہا کہ نہیں ماننا لازمی، ایسی کوئی بات نہیں، میں مانتا ہوں، مجھے غلط نہ کہو، میرے پاس دلیل، تم نہیں ماننا چاہتے نہ مانو، لیکن مجھے کہو گے کہ تو نہ مان تو پھر میں جواب دوں گا میں غوث پاک کو مانتا ہوں، یہ تو تھوڑی بات، وہ 1200 سال کی ڈوبی ہوئی بھی ترا سکتے ہیں، اور قیامت کے دن ہم سب تے ڈوبتوں کو ترائیں گے نا انشاءاللہ، ہمیں یقین ہے خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا، ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا، انشاءاللہ ان کی مدد یہاں بھی، قبر میں بھی، اور انشاءاللہ۔ تھانوی نے لکھا حفاظات یومیہ حصہ دوم میں، ایک شخص مر گیا، منکر نکیر آئے، آ کر سوال کیا تیرا رب کون ہے، تیرا دین کیا ہے، تیرے نبی ان کے بارے میں کیا کہتا ہے، اس مرنے والے نے جواب دیا میں غوث اعظم کا دھوبی ہوں۔ غوث اعظم کا، دیکھو غوث پاک کی کرامت، غوث لکھوایا، غوث نہیں مانتے نا، لکھوایا غوث پاک کا دھوبی ہوں۔ تھانوی صاحب کہتے ہیں اس نے صحیح جواب دیا، پوچھ رہے ہیں رب کون ہے، دین کیا، وہ کہہ رہا غوث پاک کا دھوبی، تھانوی صاحب کہہ رہے ہیں صحیح جواب دیا، کیا مطلب؟ تھانوی صاحب خود لکھتے ہیں اس نے جواب یہی دیا میں غوث پاک کا دھوبی، جو غوث پاک کا رب وہ میرا رب، جو ان کا دین وہ میرا دین، جو ان کا نبی کے بارے میں خیال وہی میرا خیال۔ تو نسبت بیان کی، فائدہ ہوا یا نہیں ہوا؟ اونچی تو ہم کہیں گے کہ ہم غوث پاک کے مرید ہیں، بیڑا پار ہوگا یا نہیں؟ اسی لیے کہنے والے نے کہا نا کفن پہ لکھ دینا نام والا غوث اعظم۔
انشاءاللہ ان کی نسبت یہاں بھی وہاں بھی کام آئے گی. یہ واقعہ لکھا ہے حضرت غوث پاک بیٹھے ہوئے حجرے میں, چہرے کا رنگ سرخ ہو گیا جیسے جلال آ جاتا ہے. آپ نے چادر سے ہاتھ نکالا تو اس میں سے پانی ٹپک رہا ہے. لوگوں نے دیکھا چہرے کا رنگ پھر ٹھیک ہو گیا. حضرت یہ پانی کہاں سے, یہ غصہ آیا تھا آپ کو, جلال آ گیا تھا؟ فرمایا تمہارے پیر بھائی سمندر میں سفر کر رہے تھے, طوفان آ گیا, انہوں نے مجھے وہاں سے پکارا تھا, میں نے یہیں سے ہاتھ لگا کے کشتی پار لگائی ہے. لوگوں نے وقت نوٹ کر لیا, ٹائم دن تاریخ نوٹ کر لی. وہ لوگ جب سفر سے واپس آئے تو ہدیہ لے کر آئے غوث پاک کی بارگاہ میں. لوگوں نے پوچھا تم کون ہو, کیا ہدیہ لے کے آئے, کس بات پہ؟ انہوں نے بتایا ہم سمندر میں سفر کر رہے تھے, طوفان آ گیا تھا, بچنے کی کوئی امید نہیں, ہم نے غوث پاک کو پکارا, غوث پاک سامنے آ گئے اور غوث پاک نے فرمایا گھبراؤ نہیں, آپ نے ہاتھ لگا کے پار لگایا. انہوں نے کہا تاریخ یاد ہے تاریخ, وقت دیکھا تو وہی جہاز تاجران گرداب سے فوراً نکل آیا. جہاز تھا, تاجر سفر کر رہے تھے, گرداب طوفان کو کہتے ہیں. جہاز تاجراں گرداب سے فوراً نکل آیا, وظیفہ جب انہوں نے پڑھ لیا یا غوث اعظم کا, کیونکہ اللہ فرماتا ہے ان کے کان میں بن جاتا ہوں, ان کے ہاتھ. یہ کہتے ہیں غیر اللہ کو پکار رہے, تم یہیں پہ ہی رہ جانا, تم اسی سوچ میں رہ جانا, ان کو غوث بنایا کس نے ہے, ولی بنایا کس نے ہے. اور اللہ فرمائے ان کے کان میں بن جاؤں, ان کے ہاتھ میں بن جاؤں, اور تم کہہ رہے ہو کہ جی نہیں جی, تو تم نے ماننا نہیں ہے اسی لیے تمہیں کچھ ملتا. اور ہماری تو جھولیاں بھری ہوئی, ہماری سارا فیضان اللہ تعالی حضور غوث پاک کے صدقے اس امت پر کرم فرمائے, ہم پر مہربانی فرمائے. میرے دوستوں اور بزرگوں, میں نے ایک اور بات آپ کو سنائی تھی, وہ بھی اسی کتاب میں تھی. بتایا جاتا ہے کہ ایک شخص آیا آپ کے پاس, مجھے جتنی یاد ہے میں سنا رہا ہوں. وہ آیا اور آ کر اس نے کہا کہ مجھے میرے والد جو انتقال کر گئے ہیں, میرے والد جو انتقال کر گئے ہیں, انہوں نے آپ کے پاس بھیجا ہے, انہوں نے آپ کے پاس, میرے والد میرے خواب میں آئے ہیں, وہ عذاب میں ہیں, ان پر بہت عذاب ہو رہا ہے, تکلیف میں ہیں, انہوں نے مجھے کہا جاؤ غوث پاک سے میرے لیے دعا کرواؤ, غوث پاک سے میرے لیے دعا. غوث پاک نے فرمایا کیا تیرا باپ میرا مرید تھا؟ اس نے کہا نہیں. اس نے کبھی میرے پیچھے نماز پڑھی؟ نہیں. میرے واعظ کی مجلس میں آیا؟ نہیں. میرا لنگر کھایا؟ میرے ہاں جو کھانا کھلایا جاتا ہے وہ کھایا؟ اس نے کتنی باتوں کا جواب دے رہا, نہ مرید تھا, نہ آپ کے پیچھے نماز پڑھی, نہ آپ کی محفل آواز میں بیٹھا, مجھے نہیں معلوم لنگر کھایا یا نہیں. فرمایا میری گلی سے گزرا؟ اس نے کہا ہاں جی. آپ کی خانقاہ سے گزرا, آپ کے اس آستانے سے گزرا, اور آپ کے بارے میں اچھا عقیدہ رکھتا تھا؟ فرمایا جا تیرا کام ہو جائے گا. تو جنہوں نے غوث پاک سے محبت رکھی, اور ہم تو لنگر ہی انہی کا کھاتے, بتاؤ ہمارا بیڑا پار ہوگا یا نہیں ہوگا؟
میں نے آپ کو یہ بات سنائی تھی، یہ میرے ساتھ خود بیتی تھی۔ بڑا لمبا سفر ہوائی جہاز کا، کبھی 8 گھنٹے 10 گھنٹے کی فلائٹ ہوتی ہے لمبی، اور میری عادت ہے کہ لکھتا پڑھتا رہتا ہوں۔ اللہ کا شکر، کتاب تھی ہاتھ میں، اس میں باتیں تھیں جنت میں جانے والی نیکیاں کون کون سی ہیں، اس میں میں پڑھ رہا تھا۔ اس میں ایک نیکی لکھی ہوئی تھی، لوگوں کو کھانا کھلانا، لوگوں کو، بھوکوں کو کھانا کھلانا، یہ بھی جنت میں لے جانے والی نیکیوں میں سے ایک نیکی ہے۔ اور اس پر انہوں نے لوگوں کا لکھا، دیکھو یہ کس کس کے نزدیک یہ واقعی بڑی نیکی ہے۔ غوث پاک کا بھی رکھ دیا نام ملفوظ، یہ لفظ جو میں بول رہا ہوں لکھ دیے جائیں کہیں پر تو وہ ملفوظ ہو جاتے ہیں۔ غوث پاک کا ایک ملفوظ لکھا کہ غوث پاک سے کسی نے پوچھا، آپ کو ساری دنیا کی دولت دے دیں، ساری دنیا کی دولت کے نام پر بھی آپ کی آواز نہیں نکل رہی، ساری دنیا کی، شکر ہے آپ سے نہیں پوچھا، غوث پاک سے پوچھا ساری دنیا کی دولت دے دیں، اور آپ سے کہیں کوئی ایک خواہش، کوئی ایک تمنا، کوئی ایک آرزو، آپ کیا کریں گے؟ کہ اگر آپ کو ساری دنیا کی دولت مل جائے تو آپ کیا چاہیں گے کہ کیا کروں؟ تو غوث پاک نے یہ نہیں فرمایا، ذرا ٹائم دو، ساری دنیا کی دولت آئے تو میں ذرا سوچوں کہاں پلاٹ لینا ہے، کیسا بنانا ہے، کون سی چیزیں لگانی ہیں، نہیں۔ غوث پاک نے دیر نہیں لگائی، فرمایا اگر ایسا ہوگا میں لوگوں کو کھانا کھلاؤں گا، لوگوں کو، ملفوظ ختم ہو گیا۔ تو انہوں نے لکھا، دیکھو غوث پاک بھی اس کو بہت بڑی نیکی سمجھتے ہیں، لوگوں کو کھانا کھلانا بہت بڑی نیکی، ملفوظ ختم ہو گیا، میں نے کی کتاب بند اور سوچ میں پڑ گیا، یہ کیا بات ہوئی؟ غوث پاک سے پوچھا گیا کہ آپ کی خواہش کیا ہے، انہوں نے خواہش بیان بھی کر دی۔ پھر ان کا لقب ہے محبوب سبحانی، اور پیارا کوئی خواہش کرے آپ کا محبوب کو، چاہے آپ پورا کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں، انہوں نے خواہش کی ہے، محبوب کی خواہش اور پوری نہ ہو۔ میں نے غوث پاک کی روح سے مدد مانگی، مجھے سمجھاؤ، مجھے جواب چاہیے، جواب مل گیا جو آپ کو بھی سناتا ہوں۔ غوث پاک کا جواب یہ کہ جی میں، مجھے اگر ایسا ہوگا سب کو کھانا کھلاؤں گا، تو وہ ہیں محبوب سبحانی۔ رب کی طرف سے جواب کیا ملا، پیارے تو پیارا ہے، خواہش تو نے کی ہے، پوری ہم کریں گے۔ تو اپنی قبر میں سویا ہوگا، پوری دنیا کو 11ویں کے نام پر کھانا ہم کھلائیں گے۔ اللہ یا رسول، یا علی، یا غوث، گلی گلی 11ویں ہو رہی ہے یا نہیں؟ میں نے دنیا کے جتنے ملک دیکھے ہیں، 5 برور اعظم 5 کانٹیننٹس میں جا چکا ہوں، حیران۔ ایک جگہ میں ایسا گیا تھا، وہاں مجھے پتا چلا صرف 6 گھرانے ہیں مسلمانوں کے۔ کتنے؟ صرف 6 گھرانے اس علاقے میں، وہاں بھی پتا چلا 11ویں ہو رہی ہے، چاروں طرف ہے دھوم یا نہیں ہے؟ وہ غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ۔ تو بہت سی باتیں رہ گئیں، صبح ہے 11ویں شریف، اب میں آپ کو غوث پاک کی 2 باتیں سنا دوں۔ پہلی بات، غوث پاک فرماتے ہیں جب اللہ تعالی سے کوئی سوال کیا کرو، اس وقت تم میرا ذکر کیا کرو اللہ کی بارگاہ میں۔ کیوں؟ میں ہوں اللہ کا پیارا، کام ہے تمہارا، نام لوگے میرا تو کام بن جائے گا تمہارا۔ فرمایا جو کوئی مجھے مصیبت مشکل میں پکارتا ہے، اللہ تعالی نے مجھے یہ طاقت دی ہے، میں اللہ کی عطا سے اس کی مشکل دور کر دیتا ہوں، اور جو شخص مجھے وسیلہ بنا کر دعا کرتا ہے، اللہ میرے وسیلے سے اس کی مشکل حل کر دیتا ہے۔ فرمایا 2 نفل پڑھو، کتنے؟ 2 نفل پڑھو، اس میں سورہ فاتحہ کے بعد ہر رکعت میں 11 مرتبہ قل ھو اللہ، سورہ اخلاص کتنی مرتبہ؟ 2 رکعت پڑھنی ہے، آپ 1 مرتبہ عام نماز میں پڑھتے ہو، اس میں 11 مرتبہ قل ھو اللہ پڑھو، پھر 11 قدم بغداد شریف کی طرف چلو۔ قبلہ کدھر ہے؟ سیدھے ہاتھ پر بغداد،
जाना, एटलस निकालना, मैप तो आजकल तो नेविगेशन आपके हाथ में है, पूरी दुनिया आप अपने हाथ में देख रहे हो, तो उसमें फौरन बगदाद निकालो, समत मालूम हो जाएगी। उस तरफ 11 कदम, जगह नहीं है तो 11 कदम वहीं खड़े खड़े लगाओ। फरमाते मेरा नाम पुकारो और अल्लाह में अपनी हाजत बयान करके अल्लाह से दुआ करो, तुम्हारी हाजत पूरी हो जाएगी। इसको नमाज गौसिया कहते हैं, मैंने अपनी किताब औरादे मशाइख में इसको लिखा। कल, आज अभी से लेकर कल मगरिब तक हर सुन्नी अपने घर में खत्म गौसिया ज़रूर पढ़े, अकेला बैठ के पढ़े, घर वालों को मिला के पढ़े, भले से इतनी सी चीनी रख ले, पानी का घूंट रख ले, कुछ और नहीं है, वो खुद भी खा ले भले से, लेकिन ख़त्म गौसिया ज़रूर पढ़े। अल्लाह तौफीक दे तो किसी एक को खाना खिला दो, किसी की मुश्किल हल कर दो, जो भी आपसे हो सके। हुज़ूर गौसे पाक की खुशखबरी सुन लो, फिर पढ़ते हैं ख़त्म गौसिया। वो खुशखबरी क्या है? फरमाया, मेरा मुरीद बगैर तौबा के नहीं मरेगा। गुनाहगार होगा, अल्लाह तौबा की तौफीक देगा। क्यों? फरमाते हैं, मैंने जहन्नम से पूछा, तुझमें मेरा कोई मुरीद है? उन्हें कहा, तुहाडे मुरीद दा इत्थे की काम है? आपके मुरीद का यहाँ क्या काम? यानी गौस पाक का सच्चा मुरीद दोजख में नहीं जाएगा, सच्ची तौबा करके दुनिया से जाएगा, अल्लाह बख्श देगा इंशाल्लाह। बेड़ा बहुत सी बातें रह गई, पूरी हो नहीं सकती, और मैं तकरीबन यानी 3 घंटे के करीब पहुंच रहा हूँ, 2.5 घंटे तो हो गए। तो अभी हम ख़त्म शरीफ पढ़ लेते हैं, फिर आपको गौस पाक का ही बताया हुआ नुस्खा हलवा, उसको तौशा कादरी कहते हैं, फिर वो आपको खिलाएंगे इंशाल्लाह। आप लोग आराम से घरों को जा सको, खैर आफियत से तो अपने घरों को जाओ, दुश्वारी हो यहाँ आराम करना हो तो आपने ये नमाज गौसिया भी पढ़नी है, ख़त्म गौसिया हर घर में ज़रूर पढ़ना। अगर कल नहीं पढ़ सके फिर भी पढ़ सकते हैं, लेकिन ये बरकत वाला दिन है, ख़ास दिन है, लेकिन पूरा महीना सारा साल जब भी हो ज़रूर पढ़ना ख़त्म कादरिया, ख़त्म गौसिया, इंशाल्लाह बरकत होगी। गुफ्तगू में मुझसे कोई गलती हुई हो अल्लाह की बारगाह में तौबा करता हूँ। आइए हम सब मिल के ख़त्म गौसिया शरीफ पढ़ लें। दुरूद शरीफ सब ने पढ़ना है मेरे साथ मिल के। जहाँ कुरान शरीफ की बात आएगी वहाँ आप अपना अपना पढ़ेंगे, और जहाँ मिलके पढ़ना है वहाँ मिलके पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। दुरूद शरीफ। सल्लल्लाहु अला नबियिल उम्मी व आलिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातन व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। सूरह फातिहा शरीफ। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. درود شريف. صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. تيسرى كلمة. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سورة ألم نشرح جس کو یاد ہو پڑھ لیں. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي قد وضعت عنك. درو شریف. صلی اللہ علی النبی الامی و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاة و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ یا باقی انت الباقی یا باقی انت الباقی یا باقی
या काफी अंतल काफी या काफी अंतल काफी या काफी या शाफी अंत शाफी या शाफी अंत शाफी या शाफी या हादी अंतल हादी या हादी अंतल हादी या हादी يا قاضي الحاجات يا حل المشكلات يا دافع البليات يا شافي الأمراض فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي برحمتك أستغيث خذ بيدي شيئا لله يا حزرة سلطان شيخ سيد عبد القادر جيلاني المدد امداد کن امداد کن امداد کن امداد کن از رنج و غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم یا غوث اعظم دستگیر یا غوث اعظم میں منگتا سرکار دا میں منگتا کسے کم دانا کار دا کسے کم دار کوئی حامی نہ بیکار دا کوئی حامی نہ بدکار دا یا غوث اعظم یا غوث اعظم دستگیر یا غوث اعظم اے وارث بے وارثاں اے بادشاہ دو جہاں در چھوڑ کر جائیں کہاں در چھوڑ یہ جائیں کہاں یا غوث اعظم یا غوث اعظم دستگیر یا غوث آقا میرے غوث الورا سرتاج جملہ اولیاء میں ہوں غریب بے نوا میں ہوں غریب بے نوا یا غوث اعظم
یا غوث اعظم دستگیری، یا غوث اعظم در پر سوالی ہیں کڑے، در پر اور ہاتھ میں کاسا لیے، اور ہاتھ مل جائے کچھ راہ خدا، مل جائے کچھ راہ خدا، یا غوث اعظم یا غوث اعظم دستگیر، یا غوث اعظم کوکب کی ہے یہ التجا، اے نور چشم مصطفیٰ رکھنا بھرم اس کا صدا، رکھنا بھرم اس کا صدا، یا غوث اعظم دستگیر، یا غوث اعظم دستگیر، یا غوث کچھ ہو عطا اب ہو عطا، کچھ ہو عطا کر دو عطا، کچھ ہو عطا بہرے شہید کربلا، بہرے علی مرتضی، بحر محمد مصطفیٰ، بحر محمد مصطفیٰ، یا غوث اعظم دستگیر، یا غوث اعظم، یا غوث اعظم، یا شیخ سید عبد القادر جیلانی، شیئن للہ شیئن للہ شیئن للہ، یا حضرت غوث اغسنا بإذن اللہ، مشکلات بے عدد دار ماں، شیئن للہ غوث اعظم پیر ماں، ماں ہما محتاج تو حاجت روا، المدد یا غوث اعظم سیدا، خذ یدی یا شاہ جیلاں خذ یدی، شیئن للہ انت نور الاحمدی، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، نعم المولى ونعم النصير، درود شریف صلی اللہ علی النبی الامی وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاة وسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. ذکر محبت سے کرنا، ایک دوسرے کی طرف دیکھ کے نہیں، اپنے آپ کو اللہ کی بارگاہ میں حاضر کر کے. افضل الذکر لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله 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 Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aap ek awaz se isme zaat ka zikr karenge main is dauran qaseeda ghausiya ghaus pak ka kalam padunga आपने आवाज़ ऊंची नीची नहीं करनी एक आवाज़ से अल्लाहु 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 اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم ومنبع العلم والحلم والحكم وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم سقاني الحب كاسات الوصالي فقلت لخمرتي نحوي تعالي ساعت ومشت لنحفي في كؤوس فهمت بسكرتي بين الموالي فقلت لسائر الأقطاب لموا بحالي وادخلوا أنتم رجالي وهموا واشربوا أنتم جنود فساق القوم بالبافي ملالي شربتم فضلتي من بعد سكري ولا نلتم علوي واتصالي مقامكم العلا جمع ولكن مقامي فوقكم ما زال عالي أنا في حضرة التقريب وحدي يصرفني وحسبي ذو الجلال أنا البازي أشهب كل شيخ فمن ذا في الرجال أعطي مثالي كساني خلعة بتراز عزم وتوجني بتيجان الكمال وأطلع على سر قديم وقلدني وأعطاني سؤالي وولاني على الأقطاب جمعا فحكمي نافذ في كل حالي ولو ألقيت سري في بحار لسار الكل غورا في الزوالي ولو ألقيت سري في جبال لدكت واختفت بين الرمال ولو ألقيت سري فوق ميت لقام بقدرة المولى تعالي ولو ألقيت سري فوق نار لخمدت وانطفت من سر حالي وما منها شهور أو دهور تمر وتنقضي إلا أتالي وتخبرني بما يأتي ويجري وتعلمني فأقصر عن جدالي مريدي همتي واشتهى وغني وإفعل ما تشاء فالاسم عالي مريدي لا تخف الله ربي أعطاني رفعة نلت المنالي طبولي في السماء والأرض دقت وشاؤوس السعادة قد بدالي بلاد الله ملكي تحت حكمي ووقتي قبل قلبي قد صفالي نظرت إلى بلاد الله جمعا كخردلة على حكم اتصالي درست العلم حتى صرت قطبا ونلت السعد من مولى الموالي فمن في أولياء الله مثلي ومن في العلم والتصريف حالي رجالي في هواجرهم صيام وفي ظلم الليالي كاللآلي وكل ولي له قدم وإني على قدم النبي بدر الكمالي مريدي لا تخباش فإني عزوم قاتل عند القتال أنا الجيلي محي الدين اسمي وعالمي على رأس الجبال أنا الحسني والمقدام مقامي وأقدامي على عنق الرجال وعبد القادر المشهور اسمي وجدي صاحب العين الكمال اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم ومنبع العلم والحلم والحكم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الله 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 الله
Allahu, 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 La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بہت شکریہ آپ سب کا, آپ نے اتنا وقت دیا, اللہ آپ سب کو برکتیں عطا فرمائے. کھڑے ہو کر ادب سے صلاۃ و سلام, پھر دعائے خیر. یا اللہ کریم, یا نبی, یا نبی سلام علیکا, یا رسول سلام علیکا, سب حضرات ایک مرتبہ سورہ فاتحہ اور 11 مرتبہ قل ھو اللہ شریف پڑھ لیں. اول آخر درود شریف. بیٹھ جائیں آپ لوگ, کیوں کھڑے ہیں, سب بیٹھ جائیں.
जो लड़के खाली हैं उनका साथ दो ताकि जल्दी जल्दी हो जाए। जाओ दो चार लड़के साथ दो। हाजी अब्दुल खालिक इस्माइल मंसूर AKI मंसूर कई मरतबा इस मस्जिद में तशरीफ़ लाए, उनकी अहलिया भी वो दो दिन तीन दिन पहले इंतकाल कर गई, अल्लाह ताला उनकी मगफिरत फरमाए। जनाब ग़ुलाम हुसैन साहब मुग़ल अक्सर जुम्मा यहाँ पढ़ते थे, उनकी अहलिया अंजुम साहिबा वो भी आती थीं, वो भी इंतकाल कर गईं, अल्लाह ताला उनकी मगफिरत फरमाए। इसके अलावा मौलाना मोहम्मद रमज़ान साहब सियालवी जो दाता साहब की मस्जिद के इस वक्त खतीब हैं, उनकी वालिदा इंतकाल कर गईं, अल्लाह उनकी भी मगफिरत फरमाए। इसके अलावा और भी जितने लोग ईमान के साथ चले गए, अल्लाह मगफिरत फरमाए। हमारी मस्जिद के ट्रस्टी हैं मेरे कज़न भी हैं जनाब मोहम्मद नईम साहब, कोरोना हो गया है उनको, अल्लाह ताला सेहत अता फरमाए। इसके अलावा भी जिन लोगों को ये तकलीफ़ हुई, अल्लाह ताला तमाम अहले ईमान को इस वबा से नजात अता फरमाए। बड़ी बहन